Hello viewers, this is your host Aijaz Qureshi with today's episode of the Aijaz Qureshi show. Today we have a very interesting topic that you want to learn about, that you want to hear about, that you are already talking about. So you should be sticking around until the end of the show. This is called digital marketing. And we talk a lot about digital marketing, but again, very few of us know what exactly is digital marketing and how it should be done. And why it is becoming a need of the time, the digital marketing. For this important topic, we have invited our esteemed guest, Misbah Ali. Misbah is from Islamabad, Pakistan, and she's currently working as the CMO at Moftak Solutions. She graduated from FAST NUCES, and she is a computer science graduate, mashallah. And she has 5 years of official and 8 years of overall working experience under her belt. Let's welcome to our show, Misbah Ali. Misbah Ali, assalamu alaikum. Welcome to the show. Walaikum assalam. Thank you so much, Mr. Aijaz, for inviting me to your show and letting me talk on the topic that I love the most. Thank you. Yes, exactly. And I love this topic most because this digital marketing is doing wonders, actually. So I have noticed that digital marketing is becoming very important and very popular these days because of the digital era that we live these days. Everybody has some sort of device, electronic device, which could be a mobile phone, could be a digital watch or a laptop or a tablet or something like that. So everybody has access to these devices and we communicate on these devices day in, day out. Before we head to the topic, Misbah, I'll take you to your childhood. Tell me about when you were 5-6 years old. Like, what is the earliest memory you remember about yourself? Yeah. So basically, I am the only, you know, daughter. I had two brothers. So you are the pampered one? You can say that as well. And I was pampered as well. And I was, you know, spoiled as well. Achha. So being spoiled in a good way? Both ways. Basically, yeah. Being the only sister to two brothers, I got spoiled in certain ways. And being the youngest, I was overly pampered. Even now, when I am, you know, married, my family, my parents, my brothers, they treat me like, you know, like a child. And so many, you know, habits that have been accumulated from there, that I have certain childish, you know, approaches. And, you know, the best part, this has helped me, you know, develop the interest in the marketing. I have that, you know, interest, that passion, that genes within me since the very beginning. You can say, as you've mentioned, the childhood, I have been, you know, the person who just visits or likes something, and I just went on, you know, informing each and every person of my family, of my friends, and telling them, just go and visit that place, go and buy it from there. So I was like, in our language, it is said like, ke rakshe ke piche kisi ko lagana. ठीक है एक इस बंदे को बता दो और रक्षे के पीछे लगा दो बराबर है सो आई वुड लाइक दैट या सो माय हस्बैंड समटाइम्स या मशहूर होएगा फॉर माय हस्बैंड समटाइम्स टीजर्स लाइक आपको कुछ बिकवाना है या आपको कुछ चीज अपनी मशहूरी करवानी है तो मेरी बेगम इनसे رابطہ करें या सो देयर वर लाइक मल्टीपल बिजनेसेस इन द इन-लॉ साइड व्हेन दे कांटेक्टेड मी आई जस्ट सेड दैट मुझे अपना क्लाइंट बना दो तुम्हारा बड़ा बिजनेस Because the thing is that जैसे कि आपके किसी कमेंट में भी किसी ने कहा था कि जी मिसबाह आ रही हैं
or she's from the marketing side, so expecting the Kotler level discussions. Kotler हमारे यहाँ बड़ा जबरदस्त कॉन्फ्रेंस हुई यहाँ पर और अली डोगर भाई हमारे यहाँ टेलीविजन पर्सनालिटी है माशाल्लाह और वो सीएमओ भी रह चुके हैं एक बहुत मशहूर सरकारी इदारे के और बहुत जबरदस्त शख्सियत के मालिक हैं वो और सलमान भाई हम लोग सब दोस्त हैं आपस में तो अभी हम सलमान भाई के साथ उसी मार्केटिंग कॉन्फ्रेंस में कॉटलर अवार्ड्स एंड वर्ल्ड समिट थी वर्ल्ड मार्केटिंग समिट WMS उसमें हम गए हुए थे तो जब उन्होंने वो सीएमओ देखा और वो सारी चीजें तो उन्होंने कहा कि जी आप मार्केटिंग के बारे में बात करने वाले हैं तो कॉटलर से उन्होंने उसको कंपेयर किया बट यस कॉटलर की कंट्रीब्यूशन आप सबको मालूम है कि बहुत ज्यादा कुछ कॉन्सेप्ट है नाउ दीज कॉन्सेप्ट हैव बिकम यू नो एन इंडिविजुअल फील्ड सो वी कैन नॉट कवर ऑल ऑफ दैट बट द थिंग तो अपनी उस टॉपिक की तरफ आते हुए ऑडियंस को थोड़ा सा मतलब उसके बारे में अभी नहीं मेरे पास एक लाइन लगी हुई है कमेंट्स की कमेंट्स हम स्क्रीन पे लेते हैं लोगों के ताकि उन लोगों की भी इसके अंदर शमूलियत हमारे प्रोग्राम के अंदर हो जाए हम आपसे अभी बात करेंगे टॉपिक के हवाले से इंशाल्लाह जरूर लेकिन तलाब उस्मानी हमारे साथ हैं और कहने अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू फ्रॉम कराची पाकिस्तान वालेकुम अस्सलाम जनाब फ्रॉम टोरंटो एंड फ्रॉम इस्लामाबाद ऑफ कोर्स इरशाद अली जान भाई हमारे साथ बैंकॉक थाईलैंड से हैं और हमें कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम टू बोथ ऑफ यू वालेकुम अस्सलाम थैंक यू सो मच वारा साजिद हमारे साथ हैं कह रही हैं अस्सलाम वालेकुम हाउ आर यू अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और माशाल्लाह से मिसबाह अली भी हट्टी कट्टी नजर आ रही हैं मसूद अहमद भाई मेरे बड़े प्यारे दोस्त लर्निंग पाकिस्तान के ओनर और मैनेजिंग डायरेक्टर कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम कराची से वालेकुम अस्सलाम वारा साजिद पर कह रही हैं कि डिड शी हैव एनी पेज हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल पेज भी है सब कुछ है बताते हैं अभी सबर करें जरा आप तो आगे आगे दौड़ी जा रही हैं हमसे समरीना कुरैशी बहुत जबरदस्त रियल्टर और बहुत जबरदस्त दोस्त अभी इनसे मुलाकात भी हुई एक लंच पर और थैंक यू वेरी मच समरीना फॉर डिलीशियस लंच एंड टाइम एक्सलेंट टॉपिक कह रही हैं और रियल्टर हैं अभी इन्होंने एक और सेकंड ब्रांच अपनी रियल्टी ऑफिस की खोली है आपको बहुत बहुत मुबारक हो आप हमारे साथ जुड़े रहिए कि आप अपनी रियल एस्टेट के बिजनेस को किस तरह आप एडवर्टाइज कर सकती हैं तो उस तमाम चीज को जानने के लिए आपको हमारे साथ जुड़ा रहना पड़ेगा टू द एंड अंटिल द एंड ऑफ दिस शो हम बात कर रहे हैं मिसबाह अली से ऑल द वे फ्रॉम इस्लामाबाद पाकिस्तान एंड शी इज द चीफ मार्केटिंग ऑफिसर फॉर मॉफटेक सॉल्यूशंस इन पाकिस्तान सुल्तान आलम भाई बांग्लादेश से हमारे साथ हैं और बहुत जबरदस्त सिंगर भी हैं और बड़े हसास इदारे से इनका ताल्लुक रह चुका है आजकल रिटायर्ड हैं कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम रिगार्ड्स टू यू फ्रॉम बांग्लादेश डिजिटल सिस्टम्स हैज आल्सो रिवर्स रिएक्शन ऑल्सो रिवर्स रिएक्शन की भी बात करेंगे सर और फॉरवर्ड थ्रस्ट की भी बात करेंगे दोनों चीज़ों की बात करेंगे जहाँ हर चीज़ में कुछ ना कुछ अच्छाइयाँ होती हैं तो कुछ उसके अंदर इश्यूज़ भी होते हैं उन इश्यूज़ को भी हम डिस्कस करेंगे मिसबाह अली से बहुत शुक्रिया आपके कॉमेंट का इतने सारे कॉमेंट्स आ रहे हैं मिसबाह के मैं आई कैन नॉट हैंडल इट बट इंशाल्लाह कोशिश करते हैं कि हम इसको हैंडल कर सकें एहसन असलम भाई क्वाइट अ वर्सटाइल ऑडियंस यू हैव फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज डिफरेंट स्पीड जी बिल्कुल बिल्कुल थैंक यू सो मच थैंक यू एंड आई एम ग्रेटफुल टू ऑल दीज फ्रेंड्स एंड व्यूअर्स फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड चेकोस्लोवाकिया से हमारे साथ आ गए हैं चेक रिपब्लिक से एहसन असलम भाई कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम सर आई होप यू एंजॉयड योर ट्रिप माशाल्लाह एंड आई लव्ड ऑल योर पिक्चर्स एहसन भाई नियाज नजीर भाई हमारे साथ आ गए हैं कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम सेशन हैज गॉट एक्सीलेंट इग्निशन हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल वो इग्निशन अच्छी हो तो फिर तभी तो आगे गाड़ी बढ़ती है लविंग सेशन थैंक यू हेलो टू एजाज साहब एंड मिस मिसबाह थैंक यू सो मच जनाब बहुत बहुत शुक्रिया नियाज भाई थैंक यू सो मच जुड़े रहिए हमारे साथ बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक जिससे आप सब लोगों को बहुत फायदा होने वाला है और जो जो देखेंगे इस शो को वो जरूर इस शो को याद रखेंगे और उसको शेयर भी करेंगे
ਐਸਨ ਅਸਲਮ ਭਾਈ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਗ੍ਰੀਟਿੰਗ ਫਰੋਮ ਚੈੱਕ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਸਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਸਰ। ਨਿਆਜ਼ ਨਜ਼ੀਰ ਭਾਈ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਸਟਾਰਟਡ ਬਾਏ ਮਿਸ ਮਿਸਬਾ ਇਜ਼ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ ਟੂ ਦ ਪੁਆਇੰਟ ਐਂਡ ਰਿਲੇਵੈਂਟ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਸਰ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਆਪਕਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਮਸੂਦ ਭਾਈ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਕਰਾਚੀ ਸੇ ਕਿ ਵੈਨ ਆਰ ਯੂ ਕਮਿੰਗ ਟੂ ਕਰਾਚੀ। ਸਰ ਜਬ ਆਪ ਬੁਲਾਏਂਗੇ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਜਾਊਂਗਾ, ਸਰ ਕੇ ਬਲ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਜਾਊਂਗਾ, ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮਸੂਦ ਭਾਈ। ਨਿਆਜ਼ ਭਾਈ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਜੀ ਆਈ ਐਮ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਇਨ ਦ ਸੇਮ ਫੀਲਡ ਬਟ ਆਈ ਲਵ ਟੂ ਲਰਨ ਫਰੋਮ ਪੀਪਲ ਐਜ਼ ਲਰਨਿੰਗ ਨੈਵਰ ਐਂਡਸ। ਬਿਲਕੁਲ ਐਗਜੈਕਟਲੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਈ ਵੀ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਸੇ ਇਨਕਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਨਿਆਜ਼ ਭਾਈ ਕਾ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਹਮਾਰੇ ਰੈਗੂਲਰ ਔਰ ਪੈਸ਼ਨੇਟ ਔਰ ਵੈਰੀ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਵਿਊਅਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਐਂਡ ਆਈ ਐਮ ਪ੍ਰਾਊਡ ਟੂ ਰੀਲੀ ਹੈਵ ਹਿਮ ਔਨ ਦ ਸ਼ੋ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਨਿਆਜ਼ ਭਾਈ। ਚੌਧਰੀ ਬਿਲਾਲ ਅਸਜਦ ਢਿੱਲੂ ਭਾਈ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਹੈ, ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਵਾਚਿੰਗ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਮਿਸਬਾਹ ਅਲੀ, ਯੂ ਆਰ ਫਰੋਮ ਮਾਈ ਫੀਲਡ ਐਂਡ ਆਈ ਐਮ ਲਰਨਿੰਗ ਫਰੋਮ ਯੂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਯੂ ਆਰ ਡੂਇੰਗ ਗ੍ਰੇਟ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਆਪਕੀ ਫੀਲਡ ਸੇ ਤਾਂ ਬੜੇ ਦੁਨੀਆ ਵਾਬਸਤਾ ਹੈ ਭਾਈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਆਪਕੀ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਆਈ ਹੈਵ ਮੈਟ ਸਮ ਪੀਪਲ ਫਰੋਮ ਦ ਲਿਸਟ ਪਰਸਨਲੀ ਐਸ ਵੈਲ। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਟੂ ਐਵਰੀਬਾਡੀ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਈ ਐਮ ਲਾਈਕਿੰਗ ਇਟ ਦੈਟ ਹਾਊ ਮਚ ਯੂ ਨੋ ਇਨਵੋਲਵ ਯੂ ਆਰ। ਸਾਰੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਹੈ ਔਰ ਸਾਰੇ ਹਮੇ ਫੋਲੋ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਇੰਟਰਸਟ ਲੈ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਸਾਰੇ ਅਭੀ ਸੇ ਹੀ ਆਪਣਾ ਵੋ ਪੈਸ਼ਨ ਸ਼ੋਅ ਕਰ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਡਿਜੀਟਲ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਕੇ ਸਾਥ। ਸੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਗ੍ਰੇਟ। ਬੇਸਿਕਲੀ ਫਰਸਟ ਆਫ ਆਲ ਕੇ ਡਾਈਵ ਕਰਤੇ ਹਮ ਆਪਣਾ ਟੌਪਿਕ ਕੀ ਤਰਫ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਬਾਤ ਯਹੀ ਹੈ ਕਿ ਡਿਜੀਟਲ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਇੱਕ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਸ ਕੇ ਅੰਦਰ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਦੇਖਾ ਜਾਤਾ ਥਾ ਨਾ ਤੋ ਇਸਕੋ ਪਹਿਲੇ ਕਿਆ ਅਭੀ ਵੀ ਇਸਕੀ ਨਾ ਇੱਕ ਤੋ ਅਭੀ ਤੱਕ ਨੋ ਹਾਓ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਲੋਕੋ ਕੋ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸਕੇ ਅੰਦਰ। ਅਗਰ ਆਪ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸਕੇ ਅੰਦਰ ਆਪ ਅਗਰ ਆਪ ਕਰੋ ਨਾ ਸਟੈਪ ਇਨ ਔਰ ਆਪ ਕਹੋ ਕਿ ਮੈਨੇ ਯੇ ਚੀਜ਼ ਦੇਖ ਲਈ ਤੋ ਆਪਕੋ ਕੰਟੈਂਟ ਔਰ ਆਪਕੋ ਟਿਊਟੋਰੀਅਲ ਔਰ ਆਪਕੋ ਗਾਈਡਲਾਈਨਸ ਔਰ ਆਪਕੋ ਲਾਈਵ ਸੈਸ਼ਨ ਔਰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਕਿਆ ਕੁਛ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਬ ਹੋਤਾ ਕਿਆ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਤਰਫ ਸੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਬੋਲ ਰਹਾ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਸਮਝਾ ਰਹਾ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਉਸਕੇ ਅਪਰੋਚਸ ਹੋਤੀ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਂ ਯੇ ਨਹੀਂ ਕਹੂੰਗੀ ਕਿਸੀ ਕੇ ਅਪਰੋਚਸ ਗਲਤ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਆਪਕੋ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਜ਼ਹਿਨ ਦਿਆ ਹੈ, ਵਿਚ ਐਵਰ ਯੂ ਨੋ ਰਿਲੀਜਨ ਯੂ ਆਰ ਫਰੋਮ, ਬਟ ਵੀ ਹੈਵ ਦ ਬ੍ਰੇਨਸ ਰਾਈਟ, ਸੋ ਵੀ ਨੀਡ ਟੂ ਇਵੈਲੂਏਟ ਐਵਰੀਥਿੰਗ। ਸੋ ਆਈ ਆਲਵੇਜ਼ ਆਸਕ ਮਾਈ ਟੀਮ ਐਸ ਵੈਲ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣਾ ਦਿਮਾਗ ਓਪਨ ਰੱਖੋ, ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਰੱਖੋ, ਕਿਸੀ ਕਾ ਫਕੀਰ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ, ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਥਿੰਗਸ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਅਬ ਜਿਤਨੀ ਟ੍ਰਾਂਸਫਾਰਮੇਸ਼ਨ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਹਮਾਰੀ ਕਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਐਰਾ ਮੇ, ਹਮਾਰੀ ਬਾਇੰਗ ਔਰ ਪਰਚੇਜ਼ਿੰਗ ਹੈਬਿਟਸ ਔਰ ਹਮਾਰਾ ਕੰਜ਼ਿਊਮਰ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਕਾਫੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਚੁੱਕਾ, ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ। ਤੋ ਉਸਕੋ ਪਹਿਲੀ ਬਾਤ ਤੇ ਓਬਜ਼ਰਵ ਕਰਨੇ ਕੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਔਰ ਜਹਾਂ ਜਾਤੀ ਡਿਜੀਟਲ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਕੀ ਬਾਤ, ਤੋ ਇਵਨ ਆਜ ਮੈਂ ਸ਼ੋ ਮੇ ਆਨੇ ਲਗੀ ਥੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੋ ਮੈਨੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਦਫਾ ਦੇਖਾ ਕਿ ਯਾਰ ਅੱਛਾ ਪਿੰਨ ਪੁਆਇੰਟ, ਐਮ ਆਈ ਮਿਸਿੰਗ ਐਨੀਥਿੰਗ, ਮੈਂ ਕੁਛ ਭੁੱਲ ਤੋ ਨਹੀਂ ਰਹੀ, ਪੁਆਇੰਟਸ ਲਿਖ ਲੂੰ। ਲੇਕਿਨ ਬਾਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਬ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਆਤਾ ਹੈ ਤੋ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਐਕਸਪਰਟੀਜ਼ ਪਰ ਰਿਲਾਈ ਕਰਤੀ ਕਿ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਇਤਨੇ ਸਾਲ ਕਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ, ਸੋ ਆਈ ਕੈਨ ਜਸਟ ਗੋ ਐਂਡ ਆਈ ਡੋਨਟ ਹੈਵ ਟੂ ਡੂ ਐਨੀਥਿੰਗ। ਹਾਂ ਯਾ, ਆਈ ਕੈਨ ਜਸਟ ਗੋ ਐਂਡ ਡੂ ਇਟ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਆਪਕੋ ਮਤਲਬ ਇਅਰਸ ਆਫ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਯਾ ਆਪਕੋ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੇ ਇਹ ਸਾਰੀ ਸਰਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਮੈਨੇ ਸਭ ਕੁਛ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਹੈ, ਮੈਨੇ ਇਹ ਵਾਲਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕੀਤਾ, ਮੈਨੇ ਉਹ ਵਾਲਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕੀਤਾ, ਸੋ ਨਾਓ ਆਈ ਨੋ ਇਟ, ਨੋ ਇਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਲਾਈਕ ਦੈਟ। ਬੇਸਿਕਲੀ ਡਿਜੀਟਲ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਮੈਂ ਇਤਨੀ ਡੇਲੀ ਟ੍ਰਾਂਸਫਾਰਮੇਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕਹਿਤੀ ਹੂੰ ਕਿ ਆਪ ਲੋਗੋ ਕੋ ਸਾਰੋ ਕੋ ਇੱਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਬਾਤ ਹੈ ਅਪਡੇਟਸ ਸੇ ਲਾਜ਼ਮੀ ਵਾਕਿਫ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਏ। ਜੈਸੇ ਕਿ ਅਭੀ ਇਹ 2020 ਸਟਾਰਟ ਹੁਆ ਥਾ ਤੋ ਮੈਂ ਗਾਇਬ ਥੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਗਾਇਬ ਥੀ, ਬੇਸਿਕਲੀ ਮੈਂ ਗਾਇਬ ਯਹੀ ਥੀ ਕਿ ਗੂਗਲ ਮੈਂ ਕਿਆ ਅਪਡੇਟਸ ਆਏ ਹੈ 2020 ਕੇ ਅੰਦਰ, ਕਹਾਂ ਪੇ ਹਮਾਰੇ ਟ੍ਰੈਂਡ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ, ਐਲਗੋਰਿਦਮਸ ਮੈਂ ਕਿਆ ਚੇਂਜਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਲਿਟਰਲੀ ਮੈਨੇ ਪਹਿਲੇ ਪੂਰਾ ਹਫਤਾ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਅਪਡੇਟਸ ਔਰ ਚੇਂਜਸ ਕੋ ਸਮਝਣੇ ਮੈਂ ਲਗਾਇਆ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ 8 ਸਾਲ ਹੈ ਤੋ ਬਈ ਉਹ ਹੀ ਹੋਗਾ ਦੁਬਾਰਾ ਸੇ, ਨਹੀਂ ਹਮ ਸਮਝੇ ਕਿ ਆ ਮਰੀ ਕੇ ਸਹਿਰ ਕੋ ਚਲੀ ਗਈ ਬਰਫਬਾਰੀ ਦੇਖਣ, ਨਹੀਂ ਉਹ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਜਸਟ ਪਾਰਟ, ਉਹ ਹਮ ਆਤੇ ਜਾਤੇ ਰਹਤੇ ਹੈ ਸਾਥ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੀ ਇੰਜੋਏ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਏ, ਐਸਾ ਤੋ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਾਮ ਮੇ ਲੱਗ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੋ ਭੁੱਲ ਜਾਓ। ਇੱਕ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਕੇ ਬੰਦੇ ਕਾ ਮਾਇੰਡ ਫਰੈਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ ਜਬ ਤੱਕ ਔਰ ਵੋ ਲੋਗੋ ਸੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ, ਬਿਲਕੁਲ, ਤੋ ਉਸਕਾ ਮਾਇੰਡ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ, ਉਹ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵਿਟੀ ਉਸਕੀ ਬੂਸਟ ਨਹੀਂ ਜਬ ਤੱਕ ਕਰੇਗੀ, ਉਹ ਕੁਝ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦਾ। ਔਰ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਕਿ ਬਾਕੀ ਫੀਲਡਸ ਕੇ ਕੁਛ ਹਮਾਰੇ ਡਿਵੈਲਪਰਸ ਕੋਡਰਸ ਹੋਤੇ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਕਾਮ ਕਰਤੇ ਹੈ ਚਲੇ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਥੋੜਾ ਸਾ ਆਪਕੋ ਆਪਣਾ ਮਾਇੰਡ ਫਰੈਸ਼ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲਈ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਏ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤਭੀ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਮਤਲਬ ਦੁਨੀਆ ਕਹਾਂ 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 ਕਿਆ ਕਿਆ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਹੀ ਹਲਕੇ ਮੇਂ ਆਪਣੇ ਹੀ ਦਾਇਰੇ ਮੇਂ ਰਹੋਗੇ ਤੋ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਲਤਾ, ਥੋੜਾ ਨਿਕਲਣਾ ਵੀ ਚਾਹੀਏ।
समझना भी चाहिए और देखना भी। क्रिएटिविटी है, बहुत सारे लोगों की मुख्तलिफ तरीकों से क्रिएटिविटी जो है ना वो उस मोड में आते हैं, उस मूड में आते हैं। वो आप किस तरह आती है? मिसाल के तौर पे मैं मेरी क्रिएटिविटी जब मैं किसी प्रेजेंटेशन पे काम कर रहा हूँ, किसी रिसर्च आर्टिकल पे काम कर रहा हूँ, कुछ लिख रहा हूँ, तो पीछे बहुत एक लाउड किस्म का जो है ना म्यूजिक चल रहा होता है और बड़ी ड्रम ड्रम हो रही होती है, एंड दैट गिव्स मी एड्रेनलिन और देन आई स्टार्ट राइटिंग एंड देन आई कंटिन्यू राइटिंग, या कोई प्रेजेंटेशन कोई बना रहा हूँ, कुछ भी कर रहा हूँ, तो इस तरह की चीज। आपको क्या चीज ट्रिगर करती है टू पुट यू इन दैट? अच्छा, बेसिकली टू फोकस एंड टू कंसंट्रेट, पहली तो बात ये है कि मैं इंस्ट्रूमेंटल्स पीछे लगा लेती हूं, ज्यादातर पियानो। जब भी कोई रिसर्च कर रही हूँ या मैं कुछ लिख रही हूँ या मैंने कोई स्ट्रेटजी बनानी हो तो मेरा ध्यान फिर मैं टोटली उसके अंदर इन्वॉल्व होती हूँ। तो ये साइड का इवन जो मेरे साथ मेरा कलीग बैठ के लैपटॉप पे कीबोर्ड को टक टक कर रहा होता है, मुझे वो भी डिस्टर्ब करता है। तो मुझे फिर इतना ज्यादा फोकस आई होता है कि बस आई जस्ट प्ले द इंस्ट्रूमेंटल्स एंड आई गो एंड यू नो कंसंट्रेट, दैट इज माय मंत्र। अपार्ट फ्रॉम दैट, यस, बेसिकली आपको फोकस करने के लिए आजकल तो मैंने उस दिन इंस्ट्रूमेंटल्स देख ली, तो देयर आर सर्टेन इवन म्यूजिक यू नो टू बूस्ट योर मतलब आपकी कोई यहाँ पे ऑरा को वो एनर्जी को बूस्ट करते हैं और लाइक द आर्ट द वेव्स, एंड वो भी एक पूरी एक अलग साइंस थी वो, मुझे मतलब मैंने उसको थोड़ा सा पढ़ा तो ये भी होता है, लेकिन मेरे लिए पियानो काम करता है। पियानो भी होता है या पियानो वर्क। सो दिस इज हाउ, ओके ओके, मुझे यहाँ पे कमेंट नजर आ गया, एंजॉयिंग एप्पल्स डिप्ड इन मोल्टन चॉकलेट इजाज भाई, सो दैट डिस्ट्रैक्टेड मी। कहाँ पे आपको ये कमेंट नजर आया? मुझे तो इसपे तो इसपे कमेंट नहीं किया उन्होंने, एहसन असलम ने। अच्छा ये आ गया, सॉरी वो मेरे पास कुछ है, कह रहे एंजॉयिंग एप्पल्स डिप्ड मार्टिन चॉकलेट, क्या बात है। ठीक है जी, आप वो भी एंजॉय करें और उसके साथ साथ आप मिसबाह अली की डिस्कशन भी, और ये जरूर डेफिनेटली आप लोगों के काम आने वाली चीजें आज हम इस शो के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, आप शेयर जरूर करें। बेसिकली हमारे यहाँ अभी मैं देख रही थी कि हमारे जो से यूजर्स हैं वो मतलब अगर देखा जाए कि सर्च इंजन्स का यूज कितना हो रहा है, हमारी फेसबुक का यूज कितना हो रहा है, हमारे ट्विटर का यूज कितना हो रहा है, हमारे इंस्टाग्राम का यूज कितना हो रहा है, तो बेसिकली द परसेंटेजेस आर इंक्रीजिंग डे बाय डे। अभी 7 बिलियन सर्चेस हैंडल होती है एक दिन में, 7 बिलियन सर्चेस गूगल से। That is only Google, ठीक है? And apart from that, 22% of the world population अब Facebook पे मतलब है, ठीक है? और उससे ज़्यादा डे बढ़े आपके 51% से आपके मतलब इंक्रीज हो रहे हैं on a, you know, average, ये डेली बेसिस पे। आप इसके अंदर जब आपके इतनी पॉपुलेशन एक बैठी हुई है ऑनलाइन मीडियम पे, कोई वेबसाइट्स पे, कोई गूगल सर्च इंजन के थ्रू कर रही है, कोई बैंक, कोई डिफरेंट मीडियम्स के थ्रू, आपकी पॉपुलेशन अब डिजिटल मीडिया पे प्रेजेंट है, ठीक है? जब इतनी ऑडियंस आपकी वहां पे प्रेजेंट है तो आपको ये सबसे मेजर रीजन, ये फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट यही आपको यहाँ पे शो करा देती है इंपॉर्टेंस डिजिटल मार्केटिंग क्यों जरूरी है। जब इतनी पॉपुलेशन डिजिटल मीडियम पे बैठी है तो आपके डिजिटल मार्केटिंग itself वहीं से उसकी इंपॉर्टेंस शो हो जाती है कि जरूरी है। इफ यू आर नॉट वर्किंग ऑन डिजिटल मार्केटिंग यू आर मिसिंग आउट ऑन दीज नंबर्स ऑफ यू नो कस्टमर्स, बेसिकली ऑल ऑफ दीज आर कस्टमर्स ऑफ डिफरेंट सॉर्ट। एब्सोल्युटली, सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट तो ये एक चीज आ जाती है। फिर उसके बाद डिजिटल मार्केटिंग की देखने के बेनिफिट्स हम तो ये देखें कि आप कैनेडा में, आई सपोज एंड आई एम इन पाकिस्तान, हम कभी मिले नहीं लेकिन हम अभी बैठे बात कर रहे हैं, बैठ के बात कर रहे हैं, बिल्कुल। सो दिस इज द पावर ऑफ इंटरनेट। सो आई वाज गोइंग थ्रू अ मैसेज ऑफ वन ऑफ माय यू नो फेसबुक फ्रेंड्स, आप पिछले दिनों मिले भी हैं मुर्शिद साहब से, उन्होंने भी शेयर किया हुआ था कि हम सबके मुर्शिद हैं जी वो। यस, बिल्कुल बिल्कुल, मुर्शिद साहब ने भी शेयर किया हुआ था कि कोई वलीमा था उनके बेटे का, आई सपोज, एंड वो कितने सालों बाद पाकिस्तान आए और जब उन्होंने इन्वाइट किया
उसके अंदर कहते हैं मेरा कनेक्शन ही नहीं था बहुत पुराने लोगों के साथ, और कहते हैं उस वलीमा इवेंट में मेजर लोग जो आए मेहमान दैट वर थ्रू फेसबुक सोशल मीडिया, बिल्कुल ऐसे ही है सोशल मीडिया. दिस इज हाउ सोशल मीडिया इज यू नो प्लेइंग इट्स पार्ट प्रोफेशनल से पर्सनल लाइफ तक. बिल्कुल. कुछ फैक्ट्स मेरे पास भी हैं मिसबा, आपकी इजाजत से अगर आप इजाजत दें तो मैं वो शामिल कर लूं प्रोग्राम में. Sure. और ये हमारी पाकिस्तान डेवलपमेंट प्रोग्राम को जब हमने लॉन्च किया था दिसंबर 2018 में, उस वक्त ये उस वक्त की फिगर्स हैं, थोड़ी सी डेटेड हैं और इस वक्त इम्प्रूव हो गई होंगी. वो ये हैं कि 47.5 मिलियन इंटरनेट यूजर्स हैं पाकिस्तान में और 44.6 मोबाइल यूजर्स हैं, सॉरी ओवरऑल 44.6 मिलियन मोबाइल यूजर्स हैं, 35 मिलियन एक्टिव सोशल मीडिया यूजर्स हैं और 32 मिलियन एक्टिव फेसबुक यूजर्स हैं मंथली बेसिस पर. जस्ट इन अ मंथ 32 मिलियन यूजर्स यूज करते हैं, 5.2 मिलियन एक्टिव यूजर्स ऑन इंस्टाग्राम मंथली और 3.6 मिलियन एक्टिव यूजर्स ऑन ट्विटर. तो इतना ज्यादा जब सोशल मीडिया पेनिट्रेट हमारी लाइफ में कर गया है तो डेफिनेटली फिर उस को यूज तो करना चाहिए फिर मार्केटिंग के लिए. यस, यहाँ पे मैं हमारे कॉटलस साहब, हमारे गुरु, मार्केटिंग गुरु, उनकी एक कोटेशन भी ऐड करूंगी. When he said that companies pay too much attention to the cost of doing something. हाँ. They should worry more about the cost of not doing it. Not doing basically, it. Exactly. Yes, marketing needs investment. और especially digital marketing में जब आप आते हो तो आप जितना उसके अंदर अपनी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी को एक्सपैंड करते हो तो हर स्टेप पे देयर आर सर्टेन टूल्स, देयर आर सर्टेन इन्वेस्टमेंट इन द सॉर्ट ऑफ एड कैंपेन्स या समथिंग लाइक दैट टू कोट. ठीक है, ये कुछ एग्जांपल्स हैं. तो आपको जब उधर पैसा लगाना पड़ता है ना तो पीपल हेजिटेट कि लगाते नहीं है, शुड वी इन्वेस्ट अभी, हाँ इसमें क्या, मैं इससे अच्छा जाके कहीं और से क्लाइंट पकड़ के ले आऊं, मैं उधर कॉस्ट अपनी. ठीक है, and there are certain companies maine kuch international clients bhi aise dekhe hain jo ki expect karte hain ki like ek sabne seo ki term sun li hui and they think that seo is going to bring them leads in you know marketing is zarurat nahi, bas seo kar dein aur khud bas seo karenge aur khud hi aa jayega. seo takes time firstly, secondly aapko invest karna padta hai jab bhi kuch aapne matlab usme karna hai. to ये जो कॉटलर साहब ने यहाँ पे बात की उसका मतलब क्या था, उसका मतलब ये था कि कंपनीज अटेंशन इसको तो करते हैं कि कुछ कॉस्ट है ना उसकी, वो कुछ करने के लिए कॉस्ट लग रही है, तो ये उनको तो वरी ये करना चाहिए कि अगर वो कॉस्ट नहीं लगाएंगे तो उनको कितना उसका मतलब भरपाई करनी पड़ेगी. बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है. ठीक है कि कॉस्ट तो बेसिकली तब आपको वो ज्यादा कॉस्ट पड़ेगा लाइक विद इन अ मंथ इफ यू आर सिटिंग आइडल. ठीक है, और वेटिंग फॉर द लीड्स टू कम फ्रॉम द हेवंस. ठीक है, सो वो एक एग्जाम्पल रख लें. दूसरी आप देखें कि आपका, आपने कोई एम्प्लॉयज रखे होंगे, आपकी कोई कंपनी, आपका कोई ऑफिस एरिया होगा, आपके एक्सपेंसेस तो सारे जा रहे हैं उस मंथ के. बिल्कुल बिल्कुल. लेकिन आपका एट द एंड ऑफ द मंथ आपका कोई ना क्लाइंट आया ना आपकी कोई लीड आई. ठीक हो गया, तो बेसिकली आप ये बताएं कि आपका तो उसका कोई फायदा ना हो, आपका खर्चा हुआ लेकिन यू डिडंट अर्न एनीथिंग. बिल्कुल. ठीक है, मनी वेंट डाउन द ड्रेन. आपने या तो अगर आपको लगता है कि आपने मार्केटिंग के ऊपर वो पैसे ना लगा के कुछ बचत कर ली है तो दैट इज रॉन्ग बेसिकली. एग्जैक्ट. अगर वही आप एक अमाउंट थोड़ी सी अपने इसके एरियाज पे इन्वेस्ट कर दें तो चांसेस बिकम वेरी हाई. बिल्कुल. आपकी लीड नर्चर होगी, लीड जनरेट होगी. सो ये तो बुरी एक मार्केटिंग टीम लोग नहीं रखते. मैंने देखा है कि लोग क्या कहते हैं कि एक एक्सपर्ट चाहिए, उसे ये आता हो, उसकी ये जॉब डिस्क्रिप्शन हो, ठीक है, एंड वो हैंडल कर ले. हाउ इन ऑन द अर्थ. मुझे रिसेंटली अभी लिंक्डइन पे, मैं नाम नहीं लूंगी, एक काफी अच्छी और बड़ी कंपनी ने अप्रोच किया, जॉब डिस्क्रिप्शन भेजी, जॉब ऑफर आई. आई एम अल्हम्दुलिल्लाह डूइंग माय जॉब एट अ वेरी गुड फर्म. बहुत अच्छी कंपनी है, खुरम जवेरी साहब से आप मिले हुए हैं. ऐसे इंसान के साथ काम करने का अल्लाह का शुक्र है मौका मिला है. ठीक है, तो पहली बात तक कोई सोचेंगे मूड तो था नहीं. ठीक है, दूसरी बात वो उनकी मैंने देखी डिस्क्रिप्शन, तो मैंने उनको कहा आप अगर विद नो ऑफेंस इंटेंडेड, आप प्लीज ऑफेंस फील ना कीजिएगा,
लेकिन जो आपने जॉब डिस्क्रिप्शन लिखी है एक बंदे की नहीं है, ये पूरी टीम की है. मैंने कहा और आपने आगे पे स्केल लिखी है, मैंने कहा ये तो उसको जस्टिफाई ही नहीं कर रही. मैंने कहा एट द एंड ऑफ द डे आपकी जो से हैं ये पैसे जाया होंगे. मैंने कहा सच्चा कि आप एक बंदे को इतना दे रहे हो, इसको अगर आप डिवाइड करके टीम बिल्ड कर लें, इस तरीके से अपना एक स्ट्रक्चर रख लें, तो उनकी प्रोडक्टिविटी भी ज्यादा होगी. बिल्कुल, एक बंदे के ऊपर 10 रख दो चीजें, ठीक है, बर्डन भी नहीं होगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी. बिल्कुल एग्जैक्ट, प्रोडक्टिविटी नहीं आएगी. तो आजकल लोगों की सोच थोड़ी सी हमारी कंपनीज की साइड पे ये भी इम्प्रूव करने की जरूरत है कि डिजिटल मार्केटिंग के अंदर डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं. अगर आप उससे कुछ जनरेट करना चाह रहे हो तो अपनी टीम उसके अकॉर्डिंगली ही बिल्ड करें. एग्जैक्ट, एक बंदे से आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आता है सब तो ये निकालेगा. अगर उसे सपोज आता भी है सब, वो मार्केट रिसर्च करेगा, वो स्ट्रेटजी बनाएगा, कंटेंट मार्केटिंग प्लान बनाएगा, वो डिजाइनिंग करवाएगा, इवन डिजाइनिंग भी एक्सपेक्ट करते हैं कि वो खुद ही करेगा. ठीक है, वो क्या क्या करेगा, ठीक है, वो एड कैंपेन्स चलाएगा, वो सोशल मीडिया हैंडल करेगा, वो एसईओ के कीवर्ड रिसर्च करेगा, वो क्या क्या करेगा. बिल्कुल ठीक है, अगर वो कर भी लेगा ना तो द थिंग इज कि उसके रिजल्ट्स अफेक्ट होंगे. बिल्कुल, अभी मेरे जहन में एक सवाल सेल्स एंड मार्केटिंग से आ रहा है, लेकिन अभी मैं उसको होल्ड करता हूँ, सवाल को कमेंट्स पहले प्रोग्राम में शामिल करता हूँ. महम गोंदल हमारे साथ हैं और क्या इन्होंने बहुत सारे दिल इन्होंने फेंके हैं. अब ये पता नहीं 1, 2, 3, 4, 5, 6 दिल इन्होंने फेंक दिए. भाई यहाँ तो हम सिर्फ 2 आदमी बैठे हुए, बाकी खैर व्यूअर्स में से कुछ ले लें आप लोग. आलियान गोंदल भाई ने भी फेंक दिए जनाब, 5 दिल इन्होंने फेंके हैं, मेरे भांजा और भांजी हैं बेसिकली, 6 दिल माहम ने फेंके हैं. आलियान एंड माहम तम सब भी किया जनाब आलियान ने. थैंक यू सो मच बेटे, जीते रहिए, खुश रहिए. सैयद अली हसनैन भाई हमारे साथ हैं, कह रहे हैं हाय मिसबा और ब्लेसिंग्स फ्रॉम लाहौर. थैंक यू सो मच जनाब, बहुत शुक्रिया. सैयद अली और platform. बहुत important सवाल है और अभी हम platforms पे तो गए नहीं कि digital marketing के मेरे ख्याल से question साथ साथ answer करते जाते हैं ताकि comments बढ़ जाए तो miss out ना हो जाए. बात लिंक्डइन के अंदर अली अगर आपने देखा हो तो लिंक्डइन का एक बहुत अच्छा फीचर है. लिंक्डइन अपनी आप उसके ऊपर पहले कहा था आपका एक पेज होना जरूरी है. पेज होने के लिए आपकी कुछ अरसे के लिए वहां पे प्रेजेंस, आपका नेटवर्क बिल्ड हुआ हो और आपकी एक ऑथेंटिसिटी मतलब वो डिमांड होनी चाहिए, फिर आपका पेज बनाने देती है लिंक्डइन. जैसे ही आप वो लिंक्डइन पे पेज बना लेते हो तो वहां पे आपको उसकी जो उनसे कंटेंट से और ट्रेंडिंग वहां पे जितने भी टॉपिक्स चल रहे होते हैं एक दिन के आपके टैग्स को आप चूज करते हुए वो खुद वहां पे आप इनसाइट्स उसके ले सकते हो. ठीक है, पहली बात है वो आपको बता देते हैं कि आज के दिन में जैसे कि ट्विटर के ऊपर हैशटैग्स की ट्रेंडिंग आ रही होती है, लिंक्डइन पे उन्होंने अपना वो बना दिया हुआ है कि उसके अंदर आप जाके देख सकते हो कि आज वहां पे कौन सा टॉपिक ज्यादा पढ़ा जा रहा है. ठीक है, किस फील्ड या किस इंडस्ट्री के ऊपर ज्यादा फोकस है. आप अपना ऑब्वियसली बात है हर एक इंडस्ट्री सेम नहीं होती. बिल्कुल, अब आपने ऐसे भी नहीं करना कि एक अपनी इंडस्ट्री आपकी बिल्कुल ही ऑपोजिट है फूड की है और आप को लगे कि आज फैशन का कुछ ऊपर आ रहा है तो मतलब मैं आज क्या करूं. तो इस तरह की चीजें होती हैं कि आपने इनको वो इंटरसेक्ट कैसे करवाना है. ठीक है, ये यहाँ पे आती है और हमारे पाकिस्तानी माशाल्लाह ऐसी चलाकियां बहुत हैं. बेसिकली हम लोगों ने इनको यूज करते हुए हम लोगों ने क्या करना है कि उसको रिलेट कैसे करना है, रिलेट कैसे करना है और आपने फिर रिलेट करके उसको यूजफुल कैसे बनाना है, कि आपके ऑडियंस के लिए यूजफुल भी है कि नहीं फर्स्ट ऑफ ऑल. तो वहां से आपको ऑर्गेनिक ट्रैफिक के लिए इनसाइट्स मिल जाएंगे. दूसरा, आपका नेटवर्क बहुत मैटर करता है इसके अंदर. इसके अंदर एक तो आपका प्रोफेशनल नेटवर्क होता है फर्स्ट ऑफ ऑल. ठीक है, नेटवर्क जो भी है आपका, जितने भी आपके कनेक्शंस हैं मोस्टली प्रोफेशनल होते हैं, लेकिन मैंने ऑब्जर्व किया है कि वहां पे भी बहुत सॉरी टू से लेकिन इनअप्रोप्रिएट टाइप के लोग बैठे हुए, बस हेलो हाय लुकिंग गुड और इस तरह की हरकतें कर रहे होते हैं. सो यू जस्ट हैव टू फोकस द की एरियाज कि मैं कौन सी कंट्री के लोग ऐड कर रहा हूँ. मुझे मतलब फ्यूचर में अपना लॉन्ग टर्म प्लानिंग रखनी चाहिए. इवन आप
जिसके साथ कनेक्ट कर रहे हो उसमें भी जरा सोच के उसको अपने कनेक्शन में ऐड करो कि हर रिक्वेस्ट को ऐड ना करें, बिल्कुल आगे जाके यूजफुल साबित भी होगा, बिल्कुल यस, हर रिक्वेस्ट को ऐड नहीं करना चाहिए, ठीक है। एंड यू डू नॉट नो, आजकल सोशल मीडिया पे बेशक लॉज बन गए, साइबर सिक्योरिटी, मेनी थिंग्स आर गोइंग अराउंड, बट फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, ठीक है। अपना नेटवर्क उस के अकॉर्डिंगली बिल्ड करें, फिर उसके अंदर आपकी फील्ड क्या है। जैसे मैं CMO, मुझे राइटर्स चाहिए होते हैं, ठीक है, मुझे रिक्रूटमेंट की कोई चीज चाहिए, तो मैंने रेलेवेंट ग्रुप्स अपने ज्वाइन किए हैं, बिल्कुल, और लिंक्डइन पे वाकई ही आपको उन ग्रुप्स को ज्वाइन करने का फायदा होता है, बिल्कुल। जब आती है ना बात ऑर्गेनिक की, ऑर्गेनिक में जब बंदा जाता है आपको मेहनत ज्यादा करनी पड़ती है, बहुत ज्यादा करनी पड़ती है, शायद आपको एड लगा के एक एड लगाने के बाद इतनी रीच मिल जाए, और आपको उस ऑर्गेनिक के लिए लाइक आपको शायद एड से 2 दिन में वो रीच मिल जाए, और आपको ऑर्गेनिक से शायद 30 दिन के बाद वो रीच मिले, ठीक है। तो ये चीजें हैं कि उसमें एफर्ट बढ़ जाती है, लेकिन ऑर्गेनिक मोस्टली पहले मैं बिलीव करती थी कि सिर्फ ऑर्गेनिक ही, मतलब दैट इज बेस्ट, वी शुड गो फॉर ऑर्गेनिक, मतलब पेड की तरफ बिल्कुल भी नहीं, लेकिन अब पेड की इतनी उन्होंने मतलब अपनी फेसबुक की एड दूसरी मार्केटिंग है, फेसबुक मार्केटिंग, लिंक्डइन मार्केटिंग, इन सब की जितनी भी एड्स हैं वो इतने इम्प्रूव हो चुके हैं कि आप मतलब टारगेटिंग बहुत ज्यादा हो चुकी है, ऑडियंस टारगेटिंग इतनी ज्यादा टारगेटेड, मतलब उन्होंने वो उसके जो ऑप्शंस अपनी आपके ऐड कर दिए हैं कि आप पैसे लगाते हैं तो वो जाया नहीं जाते, बिल्कुल रेलेवेंट आपको रिजल्ट्स मिलते हैं। तो आपको ऑर्गेनिक के साथ साथ आपको थोड़ा भी करना चाहिए, भी करना चाहिए, जैसे मैंने अभी कॉटलेस आपकी बात बताई, बिल्कुल कॉस्ट मतलब लगाओगे तो काफी ज्यादा उससे बच जाएंगे हम, रिटर्न आएगा, रिटर्न आएगा, आरओआई बहुत बढ़ चुका है एड्स के थ्रू डिजिटल मार्केटिंग पे, नो डाउट, बिल्कुल। सो और अगला कमेंट आ गया है चौधरी बिलाल अजद भाई का, चौधरी बिलाल अजद ढिल्लो भाई कह रहे हैं कि प्लीज एलिबरेट द मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स टू कीप इन माइंड विद द पर्सपेक्टिव ऑफ आवर सीज ऑफ डिजिटल मार्केटिंग, कस्टमर कंटेंट, कॉन्टेक्स्ट, कन्वर्सेशन, और ये सारी चीजें क्या बात है, बड़ी जबरदस्त सीज निकाल करके लाए हैं कि अच्छा, बेसिकली हाँ जी, ये आई गेस ये हमारी फील्ड के बंदे हैं, आपकी फील्ड के बंदे हैं तो सीज का पता है इनको, एग्जैक्टली इसका भी पता है, फिर एनपीस का भी पता होगा। हाँ, तो बेसिकली ऐसे होता है कि आपको जहाँ डिजिटल मार्केटिंग के अंदर जैसे कि इन्होंने ये कस्टमर्स और कंटेंट, कॉन्टेक्स्ट और कन्वर्सेशन और कन्वर्जन, बेसिकली दिस गोज ऑन, तो इसके अंदर इन्होंने इनको मेंशन किया, तो इसके अंदर इम्पोर्टेंट कोई एक पॉइंट नहीं, इसके अंदर सारे ही इम्पोर्टेंट होते हैं, सही है। लेकिन द थिंग इज कि आपने उस चैनल के अंदर लेके कैसे चलना है, कि अब मैं हमेशा यही बात कहती हूँ कि जैसे सेल्स फनल के अंदर अवेयरनेस स्टेज भी आ जाती है, कंसिडरेशन स्टेज भी आ जाती है, और कन्वर्जन स्टेज भी आ जाती है, अब उसके अंदर ये सारी चीजें मैटर कर रही होती है, हर स्टेज के अंदर कस्टमर्स भी मैटर कर रहे होते हैं, कॉन्टेक्ट भी मैटर कर रहा होता है, आपकी कन्वर्सेशन क्या चल रही है, कॉन्टेक्चुअल मार्केटिंग हो रही है कि नहीं हो रही, तो आपने मेक श्योर ये करना होता है कि किसी एक चीज के ऊपर फोकस ना करें, बिकॉज अभी आप लोगों ने मतलब ये डिजिटल मार्केटिंग के हैं, तो मैं इनसे यही मतलब भी करती हूँ कि आजकल मतलब मुझे है कि इन्हें पता होगा कि अभी सिंगल चैनल अप्रोच नहीं रही, अभी ओमनी चैनल अप्रोच आ चुकी है, ठीक है। तो जब ओमनी चैनल अप्रोच आ चुकी है तो उसके अंदर हम किसी भी एक चीज के ऊपर फोकस करके दूसरे को रूल आउट नहीं करते, नहीं, बिल्कुल हर डायरेक्शन में जाना है आपको, बिल्कुल। तो आपने इसमें क्या करना है, इम्पोर्टेंट आपने क्या करना है कि हर चीज को साथ लेके चलना है, लेकिन यहीं पे वो वाली बात आ जाती है कि अगर डिजिटल मार्केटिंग से कुछ अचीव करना है तो सारी चीजों पे हर जगह पे हर प्लेटफॉर्म पे अलाइव रहना इज इम्पोर्टेंट, बहुत जरूरी है, ठीक है। अपनी स्ट्रेंथ आपकी किसी एक जगह पे होती है, आपकी इंडस्ट्री जैसे कि मतलब मेरी आईटी की है तो मेरा सबसे ज्यादा फोकस आईटी से रिलेटेड ही चैनल और प्लेटफॉर्म से होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं बाकी प्लेटफॉर्म से अपनी बिल्कुल ही प्रेजेंस को मिस आउट कर दूं, बिल्कुल बिल्कुल। इसी चीज को मैं मद्देनजर रखते हुए एक छोटी सी चीज ऐड कर दूं मिसबा, वो ये है कि मेरी प्रेजेंस शुरू हुई फेसबुक से और मेरी ज्यादा इन्वॉल्वमेंट फेसबुक पर है, लेकिन इस वक्त हमारा शो लाइव जा रहा है ट्विटर पेरिस्कोप पर भी, ठीक है। हालांकि ट्विटर पेरिस्कोप पे देखने वाले एक दो ही आते हैं, बट स्टिल I'm building that channel now slowly, ठीक है ना, वहां पर भी जा रहा हूँ, YouTube build कर रहा हूँ, Twitch build कर रहा हूँ, हालांकि Twitch पे देखने वाला कभी कभार कोई एक दो मिल गया तो ठीक है, वो एक दो भी मेरे लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर वो एक दफा देखेगा
तो अगर उसको कंटेंट पसंद आएगा तो वो डेफिनेटली दूसरी दफा भी आएगा और बार बार आएगा। यही चीज ट्विटर पेरिस्कोप की है। तो ये जो प्लेटफॉर्म्स हमारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं, इनको गैर जरूरी समझ के हम भूल नहीं सकते, हम इनको छोड़ नहीं सकते, उन पर प्रेजेंस हमारी होना बहुत जरूरी है। तो मैंने कहा मैं आपको, चूंकि आप ये चीज डिस्कस कर रही थी, तो इसके साथ साथ मैंने कहा ये भी बता दूं कि इस वक्त हम लाइव जा रहे हैं। बिल्कुल, अभी देखें जैसे कि आज आपने मेंशन किया कि मैं वहां पे, मेरे एक दो व्यूअर्स आते हैं, यहाँ पे मेरे व्यूअर्स ज्यादा आते हैं, लेकिन मैंने फिर भी अपनी वहां पे प्रेजेंस रखी हुई है, रखी हुई है। तो बेसिकली डिजिटल मार्केटिंग इज लाइक, इसमें भी जैसे रियल एस्टेट में होता है कि आज के जमाने में, मतलब हम कहते हैं कि हमारे बड़े हमारे साथ अक्सर होते हैं कि उस जमाने में यहाँ पे जमीन थी तो क्या कहते हैं, हमने ली नहीं थी क्योंकि यहाँ पे तो कोई था ही नहीं, लेकिन आज उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा है। बिल्कुल, तो डिजिटल मार्केटिंग बिल्कुल ऐसे ही है। फेसबुक जब आई थी स्टार्टिंग में तो इसको लोग किस चीज के लिए यूज करते थे, चैटिंग के लिए, ठीक है, चैट चैट कर ली, फ्रेंड्स के अंदर थोड़ी सी डीपीज लगा दी, बहुत बाद में आई तस्वीरें शेयर करने के लिए, तस्वीरें शेयर करने के लिए कहां से स्टार्ट हुआ था और आज फेसबुक पूरा बिजनेस बन चुका है। इसका जो डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स है, कितना मुश्किल कोर्स है वो जो आप करते हैं और उसके बाद आप सर्टिफाइड डिजिटल मार्केटर बनते हैं। मैंने भी शुरू किया था और उसके बाद में आई गेव अप ऑन इट क्योंकि वो इतना लेंदी और बहुत सारी चीजें उसके अंदर हैं। यही बात है, बहुत आपने प्यारी यहाँ पे पॉइंट रेज किया है कि बहुत सारी चीजें में बाहर आ गया। यही मैं ना अपनी टीम को भी समझाती हूँ कि डिजिटल मार्केटिंग एक ऐसा ओशन है जिसमें आप जाओगे ना तो आप डूबते ही जाओगे। एग्जैक्टली, इसका कोई एंड नहीं है। जिनको नहीं पता उन्हें लगता शायद फेसबुक ही डिजिटल मार्केटिंग है, उस पर पोस्ट लगाना, उसको लाइक करना, व्हाट इज दिस, वहां पे ये उन्हें शायद ये लगता है, लेकिन जब डिजिटल मार्केटिंग डेप्थ में जाते हो तो उसकी एक एक फील्ड अलहदा है, उसकी रिसर्च पूरी अलहदा है, ठीक है, उसकी स्ट्रेटेजी पूरी अलहदा है, उसकी कैलेंडर बनाना पूरा अलहदा है, उसकी हर चीज डिफरेंट है। कीवर्ड रिसर्च करने कोई बंदा बैठ जाए, ठीक है, सबसे इम्पोर्टेंट आपकी फाउंडेशन उस पर होती है। तो उसके अंदर ये इतना ज्यादा ये वास्ट है कि आप अपने आप को ना ऑल इन वन बनाने के चक्कर में ना, मेरी पहली और आखिरी राय यही है कि उसमें ना पड़े, ठीक है, एक अपना एरिया डिफाइन कर लें, ठीक है, उसमें खुद को एक्सपर्ट बना लें, ठीक है। आजकल देखें अगर हमारा फ्रीलांस, मतलब फोर्थ नंबर पे पाकिस्तान है, ईलांस पे हम लोग फोर्थ नंबर पे, ठीक है, तो जब पाकिस्तान में इतने स्ट्रॉन्ग टैलेंट और इतना स्ट्रॉन्ग फ्रीलांस वो कम्युनिटी बैठी हुई है, तो उसके अंदर आपकी एक्सपर्टीज बहुत मैटर करती है, बहुत मैटर करती है सर। जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स होना चाहिए, लेकिन इसके अंदर कुछ एरियाज में स्पेसिफाई हो जाओ, फोकस्ड एरियाज होने चाहिए, फोकस हो जाओ ताकि आपके पास सेलिंग पावर आ जाए। बिल्कुल ऐसे ही है, ऐसे ही है। अच्छा, ये कमेंट का जवाब दे दिया हमने जनाब। अगला कमेंट हमारे पास आ गया सैयद अली हसनैन भाई का, वो कह रहे हैं कि जी टोटली मेक सेंस, थैंक्स फॉर द डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्टिव आंसर, थैंक यू सो मच जनाब, आपने पूछा सवाल, बहुत शुक्रिया आपका। हसन असलम भाई हमारे कह रहे हैं चेक से कि आई हैव टू क्वेश्चंस, जी बिल्कुल दोनों पूछें सर। व्हाट इज द वॉल्यूम ऑफ रेवेन्यू इज जनरेटेड ओवर द पीरियड ऑफ 2018-19 इन पाकिस्तान? शाबाश है, चलिए रेवेन्यू पाकिस्तान में 2018 रेवेन्यू उन्होंने कौन सा बनाया। अच्छा, इनको ना एक मेरी बेसिकली हमारी एक कॉन्फ्रेंस आने वाली है, तो उसके अंदर मैं काफी रेवेन्यू और इस तरह की चीजों की ना रिसर्च कर रही थी। अरे वाह, तो हाँ, ये अल्लाह की तरफ से, अल्लाह ने मुझे बचाया कि मैंने रिसेंटली ये चीज पढ़ी थी। इज्जत रखनी, अल्लाह ने, अल्लाह ही इज्जत रखने वाला है, अल्लाह इज्जतें रखने वाला। अच्छा, द थिंग इज कि दिस इज क्वाइट यू नो कॉम्प्लेक्स, मुझे इनमें ना हमारी इकोनॉमी और आप लोग आपस में मिले हुए तो नहीं है पहले से? नहीं। अचानक चॉकलेट और एप्पल खाते खाते एक अच्छा सवाल याद आया। अच्छा, तो बेसिकली इसके अंदर मुझे एक लिंक मिला था, वो मैंने अपनी टीम के साथ भी शेयर किया, उसके अंदर ये सारे ROI CPI और काफी चीजें हैं कि इन्होंने सिर्फ एक साल का पूछा है, उसके अंदर बहुत ज्यादा इंडिकेटर्स हैं जिसको आप यूज करते हुए मतलब सीख सकते हैं कि भाई हमारी इस कंट्री में या पांच कंट्रीज को अगर कंपैरिजन कर रहे हैं उसके अंदर क्या सिनेरियो है, ठीक है। तो मैं चाहूंगी कि बजाय कि मैं इस चीज का इनको सवाल का जवाब दूं, मैं इनको वो लिंक किसी तरीके से यहाँ पे शेयर किया जा सकता है। हाँ, इस शो के बाद जो है वो इस जो कमेंट है हसन भाई का उसके ऊपर आप वो लिंक डाल दीजिएगा, शेयर हो जाएगा बाद में, ठीक है। परफेक्ट, तो मैं वो लिंक शेयर कर दूंगी इनके साथ, उसके अंदर इनको सारे इंडिकेटर्स मिल जाएंगे, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स से मिल जाएगा,
रेवेन्यू भी मिल जाएगा सीपीआई की जो बात कर रही थी एब्रीविएशन यूज कर रही थी वो सब कुछ इनको मिल जाएगा ठीक है और अपना जितना भी उसके अंदर मतलब आपने सिर्फ एक साल का निकालना है कि रेवेन्यू क्या था या 10 साल का निकालना है या 1947 से ऑनवर्ड्स या 1952 से ऑनवर्ड वो सारा रिकॉर्ड है हंस रहे हैं कह रहे हैं लगता नहीं है ना कि पहले नहीं मिले हैं मुझे ऐसा लगता है कि ये सब मिली भगत है आपस में अच्छा मैं ये पूछूंगा आप ये बताएंगी मैं ये पूछूंगा आप ये बताएंगी है ना लेकिन ऐसा नहीं है थैंक यू सो मच दूसरा सवाल इनका ये है जनाब आप कह रहे हैं कि हाउ डू यू वैल्यूएट आरओआई फॉर मार्केटिंग कैंपेन एंड रिलेट टू वैल्यू प्रोपोजिशन अच्छा बेसिकली हर एक का डिफरेंट केपीआईज होते हैं ठीक है उन केपीआईज के अकॉर्डिंगली मतलब वो अपनी वैल्यूएशन करते हैं कि हमारा केपीआई मतलब क्या होता है थोड़ा सा इस पे बता दें लोगों को ताकि जो लोग जैसे जाहिल लोग जिनको केपीआई का नहीं पता उनको पता चल जाए नहीं नहीं ऐसी कोई मुश्किल बात नहीं है केपीआई बेसिकली होते हैं की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स आप लोग मतलब हर कंपनी का डिफरेंट स्ट्रेटजी होती है कि वो क्वार्टरली अपने केपीआई सेट करते हैं कुछ मंथली सेट करते हैं कुछ ईयरली सेट करते हैं और कुछ माशाल्लाह से करते ही नहीं है मसला क्यों ठीक है तो लेकिन फिर वो कंपनियां बंद भी जल्दी हो जाती हैं साल पहले की बात है अमजद साहब आए थे अमजद परवेज साहब उन्होंने मेरे सामने काफी जी यूके से उन्होंने मेरे सामने लोगों से जी जी उन्होंने पूछा ये विजन क्या है आपकी कंपनी का यूनिक प्रोपोजिशन क्या है आपकी कंपनी मेरी कंपनी से नहीं काफी डिफरेंट लोगों से पूछा मैं नाम नहीं लूंगी लेकिन मैं बता रही हूँ कि काफी ज्यादा सालों से एस्टेब्लिश्ड कंपनीज के पास भी उनके मेजर क्वेश्चंस का सवाल का जवाब नहीं था वो पहले डिफाइन ही नहीं करते उन्हें पता ही नहीं उन्होंने अचीव क्या करने गोल्स क्या केपीआई बेसिकली लाइक गोल्स जिनको सेट करके आप मतलब देख लेते हो कि यार मेरी परफॉर्मेंस जो सी है वो किस तरीके की जा रही है मैं जो अचीव करना चाह रहा हूँ वो अचीव कर पा रहा हूँ कि नहीं कितना मैं उससे पीछे हूँ आगे हूँ क्या हूँ क्या नहीं हूँ बिल्कुल क्या हूँ क्या नहीं ठीक है अब इसके अंदर बेसिकली उसके अकॉर्डिंगली आप लोग करते हो कि भाई आपके जो केपीआईज हैं अगर वो अचीव हो रहे हैं तो फिर आपको इन्वेस्टमेंट आपकी जिसके ऊपर हो रही है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है ना आपकी रिटर्न डिपेंड करता है कि आपका वो केपीआई क्या था ठीक है अगर वो अचीव हो रहा है तो मैं तो उसके अकॉर्डिंगली आप इसको ये हमेशा इस तरीके से नहीं कर सकते कि मतलब कि सिर्फ पैसे ही में आपकी रिटर्न हो रही हो इन्वेस्टमेंट आपने की है तो किस चीज पे की है वो आपका इंडिकेटर ही हमेशा सजेस्ट करता है तो पहले आप तो पहली बात है कि आप अपने जो से केपीआईज हैं वो डिफाइन करें अब वो कितने अरसे के लिए मैं ज्यादातर डिपेंड करता है कि आप कर क्या रहे हो आपकी बिजनेस कैसा है ठीक है तो उस पर डिपेंड करता है कुछ बिजनेसेस बहुत जल्दी रैपिडली इसके अंदर चेंजेस आ रहे होते हैं तो आपको लॉन्ग टर्म केपीआईज आप रख ही नहीं सकते आपके होते ही शॉर्ट टर्म केपीआईज ये हो गया तो इस तरीके से आपका जब केपीआईज अचीव हो रहे हैं तो आपका आरओआई ऊपर जा रहा है अगर आपके नहीं हो रहे तो आपका आरओआई का फॉर्मूला उसके अकॉर्डिंगली ही बिल्डअप होगा अच्छा इतफाक से मिसबा ऐसा है कि चूंकि आईटी से मैं 1976 से वाबस्ता हूँ और जो केपीआईज और जो बीआई के प्लेटफॉर्म्स पे काम करने का बहुत मुझे मौका मिला और उसमें हम क्या करते थे कि हम कस्टमर्स को एक डैशबोर्ड बना करके दे देते थे और उस डैशबोर्ड में उनके सारे केपीआईज 5-10 जितने भी हैं वो तमाम के तमाम उनको डायल्स की शक्ल में नजर आ रहे होते थे और वो ग्रीन एंड रेड का कम्बिनेशन या ऑरेंज का कम्बिनेशन कि वो कहाँ तक उन्होंने उसको परफॉर्म किया है ओवरशूट किया है उसको या नहीं किया है क्या किया है तो वो सारा का सारा डेटा जो है बीआई से डेटा वेयर हाउस में जा रहा है और डेटा वेयर हाउस से हम उसको एनालिटिक्स के जरिए लेकर के और उसको हम एक सीईओ सी लेवल एग्जीक्यूटिव के लिए वो हम प्रेजेंट कर देते थे इट वाज अवेलेबल ऑनलाइन थ्रू मोबाइल डिवाइसेस या जो भी आपके डेस्कटॉप के उनके ऊपर वो अवेलेबल होता था एंड इट वॉज फन डूइंग इट तो ये वो कंपनीज हैं जो अपने आप को उनको पता होता है कि जी ये केपीआईज मीट कर रहे हैं नहीं मीट कर रहे हैं क्योंकि कंपनी की सक्सेस डिपेंड करती है आपके केपीआईज के ऊपर और बिल्कुल यही बात है मैं बड़ी हैरान होती हूँ मैं मतलब अल्हम्दुलिल्लाह सी लेवल पे हूँ तो सी लेवल की काफी चीजें पता है कि मतलब बाकी सी लेवल्स क्या हो रहा है मतलब कंपनीज में क्या चल रहा है तो हिट एंड ट्रायल बहुत है यहाँ पे मैंने हमेशा से यही पढ़ा है मैंने अपने जितने भी सेशंस दिए उसमें यही बात करती हूँ कि योर वाई शुड बी वेरी स्ट्रॉन्ग
मतलब कहते हैं ना कि मतलब अगर आपका बिजनेस मैंने एक चीज चलाई है या मैंने एक चीज सोची है, जब तक मुझे उसका वाई, उसका विजन, उसका खुद ही नहीं कंफर्म, तो मैं कहूंगी यार महीने दो महीने में यार नहीं आई इनकम, ये तो चल ही नहीं रहा, चलो नेक्स्ट, चलो नेक्स्ट, चलो नेक्स्ट. तो आप कभी भी कहीं पे भी जाके कुछ एस्टेब्लिश नहीं कर सकते, सेटल नहीं हो सकते आप, बिल्कुल एग्जैक्टली. तो आपका जब आपको पता है ना वाई, दैट वाई आई इनिशिएटेड दिस, दिस इज माय विजन, दिस इज हाउ आई एम गोइंग टू मेक इट यूनिक. ये यूनिक सेलिंग जो प्रोपोजिशन होती है ना, यूएसपी, बिल्कुल यूएसपी. ये लोग कहते हैं ना कि क्या है आपकी बिजनेस की, ये अक्सर आपकी ऑलरेडी मतलब आपके बिजनेस आइडिया में होता है कि आपका यू होता ही वो यूनिक है. अगर नहीं है तो मार्केटिंग में, मार्केटिंग होती किसके लिए, डिजिटल मार्केटिंग, आपने उसे यूनिक बनाना है. यूएसपी पे मैं कहता हूँ मिसबा के, यूएसपी जो है ना वो जब अगर यूएसपी पे काम नहीं करेंगे तो फिर आपकी अनसोल्ड प्रोडक्ट रह जाएंगी. यही बात है. मतलब कुछ लोगों को लगता है कि एक टाइम पे मतलब हम लोगों ने कर लिया तो मतलब सेट कर लिया, देख लिया, स्ट्रेटजी बन गई, अब हम बस चले जा रहे हैं. मार्केटिंग की एक और मतलब बेनिफिट और एक और इम्पोर्टेंस जो है वो ये है, यहाँ पे मैं मेंशन करना चाहूंगी कि ये मेजरेबल होती है. मेजरेबल बिल्कुल, एक चीज मेजर कर सकते हैं. लाइक अगर आप टीवी पे एड लगाया, आप टीवी पे एड लगाते हो तो आपको नहीं पता कि अगर वो टीवी पे एड चल रहा है तो वो मेरी ऑडियंस में बंदे बैठ के देख भी रहे हैं, वो क्या आपस में फैमिली वाले बात भी कर सकते हैं, शायद म्यूट पे लगा हो, आप आगे पीछे हो. बिल्कुल. लेकिन यहाँ पे जब आप कुछ करते हो डिजिटल मार्केटिंग पे, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे, आपको एक एक चीज की मेजर आते हैं, पता चलता है किसने क्लिक किया, किसने विजिट किया, कितनी देर रहा, कितनी देर रहा, क्या ऑर्डर किया, कब आया, क्या सर्च टर्म यूज की, एवरीथिंग. तो जब इतना डेमोग्राफिक से आया, कब आया, डेमोग्राफिक से आया, कहां से आया, कितनी देर रहा, आगे कहां गया, मतलब उसका मतलब आप पूरा वो यूजर जर्नी डिफाइन मतलब वहां से कर सकते हो. ठीक है, आपका गोल जो सा था, मतलब एनालिटिक्स, गूगल एनालिटिक्स में आप ये गोल्स बनाते हो. गूगल एनालिटिक्स में बेसिकली होता क्या है कि आप कुछ गोल्स डिफाइन करते हो कि मेरा मतलब ये वाला एक पेज है, सपोज मैंने कहा कि मेरा जो सा चेकआउट का पेज है, ये मेरा गोल है कि जो भी मेरा लैंड किया वेबसाइट पे चेकआउट पे जरूर पहुंचे, चेकआउट पे जाए तो ही मेरा गोल कंप्लीट होगा, वरना मेरा गोल कंप्लीट नहीं होगा. सही, बिल्कुल. ठीक है, तो बेसिकली वो फिर आपको पूरा का पूरा उसका वो बता देता है कि इस पेज से आया, यहाँ गया, यहाँ से बाउंस बैक हो गया, ठीक है, या ये एग्जिट पेज था. तो एग्जिट पेज जब आपने ये ऐड किया और उसके बाद कार्ट अबंडन कर दी, और फिर ताकि आप उनको देखेंगे इसने कार्ड क्यों अबंडन किया, आपकी प्राइसेस हाई थी या आपकी प्रोडक्ट में कोई फर्क था या कंपटीटर आपका कितने का बेच रहा है, ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट. अबंडन कार्ड्स तो देखना बहुत जरूरी है. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यही होती है. बिल्कुल, ये अब देख लें, एक बार से दूसरी बार हम ई कॉमर्स पे पहुंच गए, एड्स पे बात कर रहे थे, बात शुरू हुई थी आरओआई से, आरओआई से हम केपीआईस पे गए, केपीआईस से हम पहुंच गए जी मार्केटिंग विजन के ऊपर, यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन के ऊपर, वहां से हम इधर आ गए माशाल्लाह. लेकिन ये चीज मिसबा शो करता है कि देयर इज लाइफ. ठीक है, देयर इज लाइफ है ना, बस यही है. तो जनाब एहसन भाई, आप कह रहे हैं कि जी मार्केटिंग इज माय पैशन एंड आई लिव बाय इट और एनीथिंग आई विल वेट. थैंक यू सो मच जनाब, बहुत शुक्रिया. अब इंतजार कीजिए, इंशाल्लाह शो के फौरन बाद मिसबा आपके उस कमेंट पे लिंक जरूर उसका शेयर कर देंगे आपके साथ. सैयद अली हसनैन भाई कह रहे हैं कि जी मच इंसाइटफुल कन्वर्सेशन नाउडेज, वी नोटिस टिकटॉक ऑर्गेनिक रीच इज फिनोमिनल टू. How we digital marketers can leverage this underpriced attention. देखिए TikTok की जो platform है बहुत जबरदस्त platform है, और मैंने पता नहीं किसी show में अपने marketing के ही हवाले से कोई show था, उसमें मैंने कहा था कि जो future का जो platform है for people that will be TikTok. हालांकि लोग उसको बड़ा lightly लेते हैं और वो लोग ये समझते हैं कि सिर्फ गाने बनाने के लिए है और पैरोडी करने के लिए है, जबकि ऐसा नहीं है. टिकटॉक इज द प्लेटफॉर्म ऑफ फ्यूचर. बिल्कुल जी, आप क्या कहेंगे इसके अंदर? बेसिकली द थिंग इज सैयद अली हसनैन, डिपेंड करता है कि आपने अपनी प्रोफाइल किस तरीके से बिल्ड की है. इसके अंदर ऑब्वियसली बात है, बहुत ऑडियंस बैठी हुई है, और जहां पे जिस तरह की ऑडियंस होती है आपको कंटेंट उसी तरीके का क्रिएट करना पड़ता है. उस तरीके का, बिल्कुल.
बिल्कुल इसको मतलब ऑब्वियस बात है ऑडियंस सेंट्रिक होती हैं आजकल सारी चीजें, ठीक है। इसके अंदर आप पहली बात देखें कि मेरा आपका वहां पे इंटेंशन क्या है, ठीक है, आपकी इंटेंशन क्या है, आपका मतलब एक वो क्या है, विजन क्या है। दूसरा फिर आपने देखना होता है कि वहां पे सर्चर इंटेंट क्या होगा, वहां क्यों सर्च करेगा कोई बंदा आपको, आप तक कोई आएगा कि नहीं आएगा, तो वो सर्चर इंटेंट मैटर करता होता है उसके अंदर। अब जैसे कि अलीस नैन, आप पहले तो पहली बात है इसके अंदर मैं हमेशा कहती हूँ कि ये फ्री की मतलब आपकी एक कैंपेन चल सकती है बड़े मजे की, यहाँ पे अपनी प्रोफाइल बनाओ, बिल्ड कर लो उसको अच्छा खासा, बिल्कुल दैट्स इट। उसके अंदर आप फिर उसको कंटेंट ऐसा बनाएं, आप कंटेंट कैसा बना रहे हैं, आप उसके अंदर जाके आप कोई तकरीर लगा देते हैं कोई नहीं सुनेगा, ठीक है, लेकिन आप उसके अकॉर्डिंगली अपनी चीज को सेल करो, ठीक है, और लगे भी ना कि सेल हो रहा है, गाना गा के बेचें आप तो फिर क्या बात है, मर्जी करके हाँ आप अपने एक्टर्स रखो, आप बल्कि इन्फ्लुएंसर्स को पकड़ लो, इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग इतनी मेटा करती है, वहां से दो इन्फ्लुएंसर्स को पकड़ो जिनका पहले इतनी ऑडियंस, उनको ले आओ अपने उस पे, उनके साथ मिलके कोलैबोरेशन में वीडियो बना लो, ठीक है, तो आपको यू ऑडियंस आएगी, व्यूज आएंगे, लेकिन डिपेंड करता है कि आपकी प्रोडक्ट उस प्लेटफॉर्म के लिए बनी भी हुई है कि नहीं है, एग्जैक्टली उस कंज्यूमर बेस के लिए, जो कंज्यूमर बेस उस ऐप को यूज कर रहा है, क्योंकि हर आदमी हर ऐप यूज नहीं करता, वो एक डिफरेंट जो है वो कंज्यूमर बेस है। बिल्कुल, थैंक यू मिसबाह। चलिए जनाब, कुछ और कमेंट्स हैं, लेकिन अभी हम सवालों के जवाब ही दे रहे हैं, और मुझे नहीं मालूम कि आपने टॉपिक को कितना, जितना आपने प्रिपरेशन की थी वो आपने कवर किया अभी तक। बहरहाल वेलकम बैक टू इट। ये आखिरी सवाल है, एहसन असलम भाई कह रहे हैं कि आखिरी सवाल है, और आखिरी सवाल क्या है इनका, वो ये है, कह रहे हैं कि मेजॉरिटी ऑफ बिजनेस, ये सवाल लेने के बाद मिसबाह विल गो बैक टू योर पॉइंट्स ताकि हम कोई चीज मिस ना कर दें शो में से, क्योंकि वी आर 51 मिनट्स ऑलरेडी इनटू द शो। कह रहे हैं कि मेजॉरिटी ऑफ बिजनेस स्मॉल एंड मीडियम साइज ऑल ओवर पाकिस्तान, एसएमबी तो सर पूरी दुनिया में, एसएमबी की मार्केट बहुत बिलियंस ऑफ डॉलर्स की मार्केट है, अभी मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा। हाउ कैन डिजिटल मार्केटिंग ट्रांसफॉर्म देयर बिजनेसेस एंड एनहांस प्रॉफिटेबिलिटी इन पाकिस्तान, डू यू हैव एनी केस स्टडीज टू शेयर। एसएमबी की हम बात कर रहे थे, केस स्टडीज की भी हम बात करते हैं शेयर करने की। एक मोटी सी एग्जाम्पल देता हूँ, आईबीएम। आईबीएम हम सब जानते हैं, ब्लू चिप कंपनी, बिगेस्ट कंपनी जिसने मेन फ्रेम्स बनाए, दुनिया का सबसे बड़ा कंप्यूटर आईबीएम ने बनाया, बिलियंस ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की कंपनी, लेकिन बिजनेस लॉस में जा रहा था बिकॉज दे डिड नॉट फोकस ऑन एसएमबी। एसएमबी क्या कंपनी है? एसएमबी कंपनी है पांच आदमियों से लेकर के, या एक आदमी से लेकर के 500 या 1000 आदमियों की कंपनी के साथ के तौर पे, तो उसको उसने फोकस नहीं किया था, एंड दे वर लूजिंग मार्केट शेयर, जबकि डेल ने एसएमबी को फोकस किया, और डेल कहां से कहां पहुंचा है ये आप सबको मालूम है, हमें भी मालूम है। उसके बाद फिर आईबीएम ने जब ये रियलाइज किया कि दे आर मिसिंग द मेजर मार्केट सेगमेंट विच इज एसएमबी, देन दे स्टार्टेड पेनिट्रेटिंग इनटू, फिर पीसीज लेकर के आए, थिंकपैड लेकर के आए, ये सारी चीजें लेकर के आए, देन दे स्लोली बिल्ड देयर मार्केट शेयर इनटू द एसएमबी मार्केट। तो एसएमबी मार्केट जो है वो बहुत पावरफुल मार्केट सेगमेंट है हमारे दुनिया का। जी सॉरी मिसबाह। अच्छा, बेसिकली इन्होंने पूछा कि एसएमईज के अंदर बेसिकली डिजिटल मार्केटिंग आई गेस रोल क्या परफॉर्म करती है, एंड हाउ कैन डिजिटल मार्केटिंग ट्रांसफॉर्म देयर बिजनेसेस एंड एनहांस प्रॉफिटेबिलिटी इन पाकिस्तान, डू यू हैव एनी केस स्टडी शेयर। आपने जैसे केस स्टडी शेयर की, अब आपने देखा होगा, आपको थोड़ा आइडिया होगा कि हमारे यहाँ काफी बिजनेसेस हैं जो कि हमारे सोशल फोरम्स और सोशल जो से गैदरिंग्स और नेटवर्क इस तरह के काफी जो से इनिशिएटिव्स हैं उनसे बूस्ट हुए हैं, क्योंकि इट्स एक आइडिया था, या वो बेशक एक स्मॉल एंड मीडियम साइज एंटरप्राइज थी, ठीक है, उसको जब सोशल मीडिया पे आके एक्सपोजर मिला, ठीक है, उसका एक तो पहली बात है उसको इन्वेस्टमेंट, उसकी अपॉर्चुनिटीज बढ़ी, ठीक है, उसके अंदर लोगों ने मतलब उसको समझने के लिए, उसको इंटरेक्ट करने के लिए उसको अप्रोच किया, ठीक है, और उसके अंदर उसकी फिर क्या कहते हैं क्लाइंटेल, एक तो बड़ी क्लाइंटेल बड़ी, इन्वेस्टमेंट बड़ी, और फिर तीसरी बात क्या है कि उसकी एक ब्रांड डेवलप हुई। मैंने काफी एग्जांपल्स देखी हैं जो एसएमईज की स्पेशली
जो कि मतलब डिजिटल मार्केटिंग का यूज करते हुए या डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के थ्रू बूस्टअप हुई हैं। उसके अंदर देखा जाए, अभी आप लोग देखें कि हमारे काफी स्टार्टअप्स हैं जो कि मतलब पहले थे, क्या कहते हैं, अननोन थे हम सारों की नजर में। अगर आप उसको सर्च करें तो मिस्बा पैर ऊपर करके बैठ गई हैं आराम के साथ। अब मैं चौकड़ी मार के बैठ गई हूँ, बाल्टी मार के बैठ गई। You noticed that I tried to avoid the camera basically. अब लोग बचने वाले नहीं है, अब ये संभल के बैठ गई है। क्या मैं संभल के बैठ गई? So basically this is my style. मैं माशाल्लाह बहुत ही down to earth, बहुत ही अल्लाह लोग टाइप बंदी हूँ। मैं 5-star होटल में जाऊँ तो मैं ऐसे बैठ जाती हूँ, मुझे कोई करती यार मैंने यहाँ पे ऐसे ही बैठना है, मैंने यहाँ पे ऐसे ही खाना है। बिल्कुल जैसे हो वैसे रह लो, खा लो, कोई बात नहीं। मुसिन में एक बताया फकीर, बहुत मशहूर शख्सियत गुजरे हैं, और वो गए एक दावत में तो अपने वही फटे पुराने कपड़े जो भी थे उनके वो पहन करके चले गए। तो वो उनको उनको जो है वो घुसने नहीं दिया गया दावत में, और उनको धक्के मार के बाहर निकाल दिया गया कि ये तो दावत है और तुम पता नहीं कौन हो, कहाँ से आ गए, भागो यहाँ से, चले गए। घर गए, बहुत जबरदस्त ड्रेस जेब तन किया उन्होंने पहन करके, वापस आए दावत में, हाथों हाथ लिया गया उनको कि बताया फकीर आ गए, और उनको बिठाया गया। जब खाना शुरू हुआ तो खाना उन्होंने खाने की बजाय अपनी जेबों में डालना शुरू कर दिया, इधर उधर डालना शुरू कर दिया उन्होंने। लोगों ने उनसे पूछा कि बताया फकीर ये क्या क्या माजरा है, आप खाना खा क्यों नहीं रहे, जेबों में क्यों डाल रहे? कहने ये खाना इन्हीं के लिए तो है, कपड़ों के लिए तो है, मेरे लिए थोड़ी है ये खाना, इन्हीं की वजह से है खाना, इन्हीं की वजह से। तो ये चीज मुझे याद आ गई आपके से रिलेट करके। बात यही है कि आजजी रहनी चाहिए बरकरार। एग्जैक्टली, जो एट द एंड मेरी थोड़ी सोच डिफरेंट है, और स्पेशली लड़कियों के लिहाज से तो बहुत ही डिफरेंट है। काफी मेरी कलीग्स भी और काफी मेरी दोस्तें भी माशाल्लाह यू नो कॉन्शियस होती हैं लड़कियां। आई एम नॉट लाइक कॉन्शियस, आई एम वेरी उन लोगों ने जो कि मेरे क्लोज हैं, उनकी एक मतलब उनका एक तो थोड़ा सोच लेना चाहिए, अगर उनको मसला नहीं हो रहा तो इट्स ओके, ठीक है। दूसरा अपना आपको भी कम्फर्ट लेवल में रखना चाहिए। मेरी रिसेंटली शादी हुई है और लिटरली खाना तो मैंने कहा यार ये क्या है, मतलब जिनके साथ आपने जिंदगी गुजारनी है, मैं आज उनके सामने बनावट करूं तो कब तक बनावट चलेगी? नहीं चलेगी, बिल्कुल। तो आप हो, आप रहो, और अल्हम्दुलिल्लाह वो भी मुझसे बहुत खुश है, मैं भी उनसे बहुत खुश हूँ। माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको एलिमेंट नहीं लाया, नहीं लाया, बिल्कुल, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। चलें जी, कमेंट्स हमने बहुत सारे प्रोग्राम में शामिल कर लिए और एक घंटा तकरीबन हमारा हो गया है। तो मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा मिस्बा के जो पॉइंट्स आप लेकर के आई थी, पहली तो ये क्योंकि कमेंट्स में अक्सर ये होता है कि बहुत सारे पॉइंट्स हम डिस्कस कर लेते हैं ऑलरेडी, तो जो चीजें रह गई हैं जो आप डिस्कस करना चाह रहे हैं नहीं की, दिस इज द टाइम। Yes, I just wanted to cover certain things. जिसमें से मैंने कुछ ना कुछ तो ट्राई किया कि मैं कवर कर लूं, लेकिन अब मैं इसके अंदर एक बात तो ये बताना चाहूंगी कि इम्पोर्टेंट जिन लोगों को डिजिटल मार्केटिंग की नहीं पता, सिर्फ उन लोगों के लिए जिनको पता है उनको तो बहुत ही कुछ पता होता है, क्योंकि हम डिजिटल मार्केटर्स रिसर्च में बहुत बिलीव करते हैं, बहुत ज्यादा रिसर्च कर रहे होते हैं। तो इसके अंदर एक तो सबसे बड़ी बात जो मैं हमेशा कहती हूँ, मैं उनसे फर्म बिलीव करती हूँ कि जब आप एक डिजिटल मार्केटिंग प्लेस पे बैठे हो, कोई भी डिजिटल मार्केटिंग का आपका प्लेटफॉर्म है या कोई भी आपकी स्ट्रेटजी है, आप कुछ ना कुछ ऑनलाइन कर रहे हो, तो जब आप ऑनलाइन कर रहे होते हो तो बेशक आप जब वहां से खुद पर्सनली अपनी प्रेजेंस मतलब दूर कर देते हो और आप खुद वहां पे नहीं होते हो, तो आपका बिजनेस बैठा होता है वहां पे, आपकी पीपल कैन सी यू नो मैटर व्हाट द कंट्री इज। मैं सो रही हूँ, मेरा बिजनेस ऑनलाइन है, आपका बिजनेस ऑनलाइन है, चल रहा है, बिल्कुल।
चल रहा है। सो बेसिकली कहते हैं ना कि जब तक मतलब इस तरह की आपकी नहीं हो जाती, क्या कहते हैं, कोई भी इनकम या कोई भी आपका रिसोर्स या आपकी इन्वेस्टमेंट, के जब तक आप सो रहे हो और आपका काम चलता रहे, उस दिन समझो कि आपकी मतलब बढ़ेगी सक्सेस। इन्वेस्टमेंट, हाँ सक्सेस बढ़ेगी, एक सक्सेस एलिमेंट है। ये किसी का कोटेशन भी है इस तरह का, एक आई डोंट रिमेम्बर एग्जैक्टली, लेकिन डिजिटल मार्केटिंग प्लेज दैट रोल फॉर यू। बिल्कुल ऐसे ही। और दूसरी बात, एक सबसे ट्रेडिशनल और कन्वेंशनल मेथडोलॉजी से आप जो हमारा कस्टमर और हमारा क्लाइंट है वो इतना वो तंग आ चुका है, इट हैज बिकम यू नो सो मच क्लीशे, कि उसके अंदर क्या कहते हैं, वो नहीं जाता, वो उसे डिसरेस्पेक्टफुल समझता है कि क्या कमर्शियल्स आ जाते हैं और उन्हें बैठ के, उन्हें मतलब जब तक कमर्शियल खत्म नहीं हुआ उनका प्रोग्राम चल नहीं रहा, और वो बैठे हैं मैं टीवी के ऊपर, अब मैं क्या चैनल लगाऊं, अब मैं क्या करूं। तो जो डिजिटल मार्केटिंग है वो एक आपके ना कस्टमर्स को एक फ्लेक्सिबिलिटी और रिस्पेक्ट की एक फीलिंग कन्वीनियंस देती है, कन्वीनियंस प्राउड करते हैं, कन्वीनियंस देती प्रोवाइड है, करते हैं। बिल्कुल। मतलब आप आपने ऐड देखें, देखना है तो आप देखें फेसबुक पे, नहीं देखना देखें तो डर जाएं। देखना तो स्क्रॉल करते हैं आप, और देर आर सर्टन थिंग्स उससे बेसिकली, हाँ फेसबुक पे पहली बात है टारगेटेड मार्केटिंग हो रही होती है, एड्स पहली बात है उन्हीं लोगों को शो हो रहा होता है जो कि उसके इंटरेस्ट से रिलेटेड हो गए, उसके अंदर भी वो आपको ऑप्शन देते हैं, देखना है देखो, नहीं देखना तो आगे करो। तो बेसिकली या तो बेसिकली दे वॉन्ट टू बाय फ्रॉम द ब्रांड दैट वैल्यू वॉट दे वैल्यू। सो यहाँ से आपको फिर क्या कहते हैं उनके कन्वर्सेशन का पार्ट बनने का मौका मिलता है, वन टू वन आने का मौका मिलता है, और ये आपको क्या कहते हैं लीड मिच्योर करने में पहली बात है वो देता है एज देता है, कि वो आपसे इरिटेट नहीं होगा, ठीक है, आपकी ब्रांड से इरिटेट नहीं होगा, आपको खुद कॉन्टैक्ट करेगा, देन यू नर्चर द लीड एंड देन यू मेक इट योर यू नो ब्रांड लॉयल, दिस इज द राइट वे। तो डिजिटल मार्केटिंग आपको एक वो पूरा पाथवे प्रोवाइड करती है। सो अपार्ट फ्रॉम दैट, ट्रेडिशनल मार्केटिंग और कन्वेंशनल मार्केटिंग के अंदर आपको बहुत कुछ मैनुअली करना पड़ता है, और जैसे मैंने अभी बताया कि हमारी डिजिटल मार्केटिंग टीम के अंदर भी हमारे हर इंसान की कैपेसिटी है, ठीक है। तो डिजिटल मार्केटिंग के अंदर एक आ चुकी है अब काफी ऑटोमेशन आ चुकी है, तो डिजिटल मार्केटिंग ऑटोमेशन ने, मार्केटिंग ऑटोमेशन ने बहुत चीजें जो है सॉर्ट कर दी हैं। अब जैसे कि सोशल मीडिया के लिए काफी लोग मतलब वो रख लेते हैं कि भाई कुछ लोगों ने सोशल मीडिया के अंदर बंदे रखे होते हैं जो सिर्फ बैठ के जी डिजाइनर से लेके कॉन्टेंट लिखवा के पोस्ट कर रहे होते हैं, एंड यू आर पेइंग बिग अमाउंट ऑफ मनी टू दैट पर्सन, आई डोंट नो द रीजन क्यों दे रहे होते हैं। तो उसके अंदर बेसिकली पूरे टूल्स आ गए हैं, आप उसके अंदर पूरे महीने के स्केड्यूल करके लगा दो, ठीक है, आपका सोशल मीडिया चलता रहेगा, बिल्कुल आप इंपॉर्टेंट काम, आप अपनी जो सी मतलब स्ट्रेटेजी बिल्डिंग, आपका कोई मीटिंग्स है आप उन पे उनपे फोकस, फोकस कर एग्जैक्टली। उन पे फोकस कर सकते हो। फिर इसके अंदर इवन जैसे कि बस उमो, आपने सुना होगा बस उमो टाइप के प्लेटफॉर्म है, जैसे कि अभी हमारे कमेंट्स में भी किसी ने पूछा कि हम कंटेंट का कहाँ से ऑर्गेनिकली लाएं, तो वो आप खुद ही पहले एक दफा अपना पूरा वो इंटरेस्ट का वो पूरा एक चेकलिस्ट बना के दे देते हैं, फिर आपको वो पूरी उससे रिलेटेड डेली बेसिस पे खुद ही वो अलर्ट्स देता रहता है कि ये वाली चीज यहाँ पे इतनी दफा सोशल शेयर्स हुए हैं, इसकी इतनी रीडिंग हुई है, इतना इसको नंबर ऑफ टाइम्स को पढ़ा गया है, ये वो सारा आपको बना के दे देता है, रिपोर्ट बना देता है, आगे आपकी मर्जी आप उसको लेकर चलो जैसे मर्जी। तो इतनी ज्यादा ये भी आप ऑटोमेशन की, इसका लिंक डाल दीजिएगा आप जरूर इसके यस डिस्क्रिप्शन बिल्कुल बिल्कुल, तो वो एक चीज है वो आपको बहुत मदद करती है। फिर काफी इसके मतलब आपको पहले मतलब मैनुअल रिसर्च करना पड़ता होता था सारा कुछ, रिसर्च को ऑटोमेट करने के लिए काफी हमारे टूल्स आ चुके हैं। आप एंगेजमेंट रेट अगर आप देखें कि ओमनी चैनल आप ऑटोमेशन को जब लेके चलते हो मल्टीपल चैनल्स के ऊपर, तो आपका एंगेजमेंट रेट आता है 18.96%, और वही अगर आप सिंगल चैनल पे फुल ऑन एफर्ट लेके चल रहे हो, आपका एंगेजमेंट रेट 5.4% ऑन एवरेज रहता है। तो ये इस तरह की काफी चीजें हैं जो कि इम्प्रूव होती हैं आपकी ऑटोमेशन से। फिर उसके ऊपर यहाँ पे मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बात की थी कि फेसबुक जैसे कि एक टारगेट ऑडियंस को फोकस करने के और उसको करने पे सिलेक्ट करने पे मतलब हेल्प करता है, तो सेगमेंटेशन आपके डेमोग्राफिक्स उसके अंदर मतलब आपको फिर मल्टीपली इतना मतलब वो ब्रेक डाउन करके उसके अंदर करने की वो देता है कि मतलब आप जो उनसे हो के बेस उसके इंटरेस्ट से लेके उसका डेमोग्राफिक, ये मैं देख रही थी, मैं एड कैंपेन चलाने लगी थी उसके अंदर, मतलब इन्होंने फेसबुक वाले ने ये तक दे दिया कि भाई किसकी शादी 3 महीने में हुई और किसकी एनिवर्सरी अगले 3 महीने में आने वाली। मैंने कहा यार ये तो शायद उन स्पाउसेस को भी ना पता हो कि हमारी एनिवर्सरी आने वाली है, और ये कहाँ तक जाके फेसबुक मतलब आपको ट्रैक डाउन कर रहा है।
तो आपको इतना डेप्थ में जाके वो मतलब सेगमेंट करने की ऑप्शन दे रहा होता है फेसबुक. तो ये बेसिकली देख लें, ये आपका एक डिजिटल मार्केटिंग का एक और वो बेनिफिट हो जाता है. फिर उसके अलावा आप देखें तो उसके अंदर आपकी ना मैंने अटेंड किया था जंग की कोई कॉन्फ्रेंस थी, उसके अंदर मतलब और भी काफी सके हैं हमारे जो से मार्केटिंग के वो हैं, एडवर्टाइजमेंट के हैं, उसके अंदर वो जितने चार्जेस होते हैं ना, अगर आप इनको इनके ऊपर लगाएं, एक हफ्ता आपने वहां पे एड लगाना हो, आपको पता चल जाएगा माशाल्लाह कि कितने चार्जेस होते हैं. ठीक है, और ये डिजिटल मार्केटिंग उससे ग्रेटर ऑडियंस आपको देती है और बहुत कॉस्ट इफेक्टिव. तो ये एक और इसकी इंपॉर्टेंस होगी. तो इस तरह के काफी और रीजंस भी हैं और जिनमें मैं पढ़ूंगी तो शायद 2 घंटे और हो जाएं. तो ये लेकिन मैं चाह रही थी कि मैं इनमें से ये काफी जो से मेजर है मैं आपको शो करवा दूं. और इसके अंदर क्या कहते हैं, एक और बात, मेरे डिजिटल मार्केटिंग के जितने भी फील्ड वाले हैं, नो इट ऑल बनने के चक्कर में काइंडली डोंट ओवर बर्डन योर सेल्फ. ठीक है, उसका रिजल्ट कुछ भी नहीं होता. तो जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड वन थिंग, स्पेशलाइजेशन करें. बिल्कुल हाँ, ठीक है. और ईमेल मार्केटिंग एक पूरी अलहदा चीज है, मार्केटिंग रिसर्च पूरी एक अलहदा चीज है. तो जब आप ना चंक्स में, मतलब मैं कहती हूँ ना, 10 कश्तियों का सवार किसी मंजिल पे नहीं पहुंचता, तो एक कश्ती के अंदर फिक्स हो जाएं और उसको फिर फ्लरिश करें. ठीक है, नो हाउ रखें, ऑब्वियसली बात है, डिजिटल मार्केटर को सारी नो हाउ होनी चाहिए. अगर आपको सिर्फ ट्रेनर बनना है कि भाई मैंने बेसिक सीखे आगे किसी को समझाने हैं, तो ठीक है, यू कैन गो एंड डू दैट. लेकिन अगर आपने प्रैक्टिकली किसी चीज को आगे लेके चलना है तो फिर आपको उसकी इच्छी बिच्छी पता होनी चाहिए, वरना आप प्रैक्टिकली उसको लेके नहीं चल सकते. सही बात है. आपकी माशाल्लाह से नॉलेज मार्केटिंग के हवाले से बहुत ज्यादा है मिसबा, तो मैं ही चाहूंगा कि अगर आपके पास वक्त हुआ तो इंशाल्लाह हम इससे रिलेटेड फोकस्ड टॉपिक्स, आज का तो हमारा एक जेनेरिक टॉपिक था ना, हम फिर एक फोकस्ड टॉपिक हम लेकर के आएंगे इंशाल्लाह. हम एक सीरीज भी क्रिएट कर सकते हैं इसके ऊपर, और मैंने सीरीज काफ़ी की हैं. होलिस्टिक चाइल्ड डेवलपमेंट पर मैंने 6 शोज की सीरीज की है. कुछ पाकिस्तान के जो मौजूद शुरा कराम थे जो दुनिया में नहीं है, उनके ट्रिब्यूट के लिए हमने 6 शोज की, हमने एक सीरीज की है. तो इस तरह की चीज़ें जो हैं वो काम की चीज़ें, वो डेफिनेटली लोगों को हेल्पफुल साबित होंगी अगर आपके पास वक्त हुआ तो. चलें जनाब, तो मिसबा हमने बहुत सारी बातें की, 1 घंटा 7 मिनट हमारा शो अभी तक हो चुका है. अब वक्त हुआ चाहता है हमारे उस सेगमेंट का जिसका हम सबको इंतजार रहता है, मुझे स्पेशली बहुत ज्यादा और हमारे व्यूअर्स को भी, वही यू एंड क्यू. ठीक है जी. इसमें मैं आपसे इस सेगमेंट के दो सब सेगमेंट्स हैं. एक में मैं आपसे 2 सवालात पूछूंगा, मल्टीपल चॉइस होंगे, और दूसरे में एक रैपिड फायर हम आपके साथ खेलेंगे. ठीक है? ओके, फिंगर्स क्रॉस्ड. हाँ, एग्जैक्टली, फिंगर्स क्रॉस्ड, एग्जैक्टली. तो आप रेडी हैं? यस. पहला सवाल ये है, पहला मल्टीपल चॉइस का ये सवाल है आपसे कि आप एक फिल्म में हीरोइन कास्ट हो गई है. ठीक है, साइन डील है, आप कास्ट हो गई हैं. अब आपको अपना हीरो पिक करना है. ठीक है, 5 नाम बताऊंगा, शर्त ये है अपने हस्बैंड को पिक नहीं कर सकती आप. ठीक है, ओके. नंबर 1 है फवाद खान, नंबर 2 है हमजा अली अब्बासी, नंबर 3 है अहसन खान, नंबर 4 है इमरान अब्बास, नंबर 5 है फैसल कुरैशी. मुझे ये है कि और सोशल मीडिया के काफी वो बहुत जबरदस्त एक्टिव यूजर हैं, और हमजा से पूछना मुझे ये है कि हमजा प्लीज ये बताइए कि क्या आपके 900 पूरे हो गए थे? नहीं, मैंने खैर उनका इंटरव्यू सुना है और पूरा डिटेल्ड वो उन्होंने पूरा, मतलब वो, हाँ, वो काफी अच्छा उनका कॉन्सेप्ट है, मैंने भी देखा. बिल्कुल. अच्छा जी, नेक्स्ट आपसे सवाल ये है कि आप उसी फिल्म में हीरोइन है, अब आपको अपनी साइड हीरोइन पिक करनी है. ठीक है, ये 5 नाम मैं आपको बताऊंगा, उनमें से आपको पिक करना है, बेस्टी को पिक नहीं कर सकते आप अपनी. ठीक है, नंबर 1 है सनम बलोच,
Number two, Mavra. Number three, Mahira Khan. Number four, Saba Qamar. Number five, Mehvish Shayad Khan. Sanam, first one was, Kaunsi Baloch? Sanam Baloch, Sanam, right? Sanam Baloch, haan. Yeah, Sanam Baloch is my favorite, the one with the dimple. Yeah, I like her. Ah, woi. Kya yes. baat hai, Sanam Baloch, kya baat hai. Achha ji, rapid fire ke liye aap taiyar hain? Yes. Viewers, aap comment kar rahe hain, main comment inshallah is segment ke baad lunga. Is comment, is segment mein continuity bahut zaruri hai, to isliye maafi chahta hoon. Challenge Ram. Number one hai ghar. Pyar. Pyar, Allah Allah. Theek hai. Number two hai chai. Love it. Love it. Hawa. Zaruri. Ghoda. I wish I had one. Pahar. Kabhi kabhi achhe lagte hain. कभी कभी हमेशा नहीं अच्छा आप चूंकि इस्लामाबाद में बैठी हैं ना तो इसलिए आप कह सकती हैं जो बेचारे कराची में पड़े हुए हैं उनको देखिए ना कैसे आते हैं दौड़ दौड़ के मरी और पिंडी पिंडी वाले जो है वो समंदर नहीं है उनके पास तो वो कराची जाते हैं ये देखिए कभी नहीं देखा मैं कराची नहीं गई कभी मेरा बहुत टिकट कटाएं लैंड बनाएं फॉरन कराची जाएं ठीक है अगला लफ्ज है बिरयानी इलायची इलायची नहीं चाहिए होती है बिरयानी में नहीं चाहिए होती मुझे याद आ रही है हमेशा आती है मुंह में हमेशा आती है चाहे कितना ही अवॉइड करें इलायची एंडेड अप मेरे साथ भी यही वो किसी पीर की बद्दुआ है के इलायची जरूर आती है बिल्कुल सारी बिरयानी की इलायची है मेरी प्लेट में ओ एग्जैक्टली ऐसे होता है निकालता जाता फिर भी कोई ना कोई चली जाती है अच्छा जी अगला लफ्ज है फूल ब्लैक रोज ओह माय गॉडनेस क्या बात है नायाब और नादर हैं यस अच्छा जी अगला लफ्ज है चमचा ना बना करो यार किसी का ना बने छोड़ दो बिल्कुल ठीक है नंबर दो अच्छा मुझे पता है मुझे फील हो रहा था कि ये कहेंगे आप मुझे लिटरली चमचागिरी से बहुत तंग हूँ आई स्वेयर कि मुझे ये जवाब मुझे लग रहा था कि मुझे क्या कहेंगे किसी का ना बने थैंक यू अगला लफ्ज है मिसबाह दोस्त वेरी रेयर सच्चा दोस्त वेरी रेयर बिल्कुल ठीक है वेरी रेयर अगला लफ्ज है पड़ोसन पड़ोसन बहुत अच्छे हैं मेरे पड़ोसी रोज रात का खाना भेजते हैं शाबाश है चंगे हमसाये पुराना मौसम में एक पोज लगाती है हमेशा कोई खाने शाने आए उनके पास तो चंगे हमसाये मैं कहता हूँ कभी घर में भी पका लिया करो अच्छा जी उसके बाद अगला लफ्ज है मोहब्बत अल्लाह की देन होती है उल्लू से मुझे हमेशा याद आता है मेरी सास कहती है क्या बनाना आता है उल्लू के अलावा मुझे लग रहा था कि अभी आप कहेंगी हस्बैंड नहीं माय हस्बैंड इज ब्रिलियंट क्या बात है चले हाँ तो जवाब देना उल्लू का उल्लू अच्छा वैसे आई लव उल्लू आपको पता है आई लव उल्लू लेकिन उल्लू हाँ उसका मैंने काफी लंबी हिस्ट्री पढ़ी थी यूएस में आप वाली साइड का तो पता ही होगा इट्स बैंड एंड ऑल दैट पीपल यूज टू यू नो थिंक मी कि मतलब ये क्या है तुम कोई ऐसा वैसा काम तो नहीं करती मेरी हर चीज में उल्लू होता था मतलब मैंने पेंडेंट्स उल्लू के लिए होते थे मैंने इयररिंग्स उल्लू के लिए होती थी मेरे पास डेकोरेशन में सी शेल्स के बने हुए उल्लू होते थे सो उल्लू ऑल ओवर माय लाइफ बट देन आई लेफ्ट ना कि मुझे पता लगा कि अच्छे नहीं होते ठीक है चलें ठीक है जी अगला लफ्ज है कहानी लिखना आई लाइक टू राइट कहानियां लिखती हैं Yes, I like writing poetry वगैरह कहानियां बनाना में अच्छा बात का पतंगड़ भी बनाती होंगी फिर आप कहानी लिखने वाला ओह
थोड़ी सी होती है, मान लेना चाहिए, हम थोड़ा बना लेते हैं। तो अपना एक अच्छा सा शेर तो सुनाएं। मुझे अपना शेर याद नहीं रहते, लेकिन मेरा फर्स्ट शेर था क्लास थ्री में। मैंने जो फर्स्ट शेर लिखा था वो क्लास थ्री में लिखा था, आदमी है जख्म है पर दर्द नहीं, आदमी है पर जिंदगी नहीं। बेसिकली मेरे अबू का एक्सीडेंट हुआ था तब, बहुत बुरा हुआ था। अच्छा चलें जी, बहुत शुक्रिया आपका शेयर करने का, शेयर शेयर करने का। गधा टंग ट्विस्टर, थैंक यू सो मच। गधा ना हो तो इमरान। Oh my goodness, oh my God. के जाया कर दी, उसने कुछ कर क्यों नहीं रहा, कर क्यों नहीं रहा। सांस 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 भी जरूरी जरूरी है। सांवला सांवला डिसलाइक्ड बट शुडंट बी। सांवला रंग है तो क्या हुआ, है तो क्या हुआ, क्या बात है। ये चीज अगला लफ्ज है कलम। ताकत सास सास मदर इन लॉ। क्या बात है, ये तो कहना ही था, खैर आपने पूछा क्यों मैंने पता नहीं। सुकून सुकून प्रायोरिटी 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 अटमोस्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए आदमी की, सुकून बिल्कुल। रूह परवाज कर जाएगी कभी ना कभी, कभी ना कभी। चालाकी गैर जरूरी नहीं करनी चाहिए, गैर जरूरी नहीं। संजीदगी अकेलापन, संजीदगी से अकेलापन आ जाता है या हो जाता है, अकेलेपन में संजीदगी होती है, मैं अकेलेपन में संजीदगी, दूसरा से संजीदा नहीं। ठीक। ड्राइवर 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 भाग जाते हैं, भाग जाते हैं। किसके साथ, पैसा लेके लेके भाग जाते हैं, इसलिए पैसा पहले तो देना ही नहीं चाहिए ना, जब महीना पूरा हो तब भी पैसे दें, बिल्कुल। दोस्ती दोस्ती ये हो क्या था ना, वेरी रेयर फ्रेंडशिप, वेरी रेयर फ्रेंडशिप, ठीक है। नहीं वो दोस्त था, दोस्ती हाँ ये दोस्ती दोस्ती हस्बैंड हस्बैंड बिल्कुल ठीक है, दोस्ती हस्बैंड से रखनी चाहिए, बिल्कुल ठीक है। अगला लफ्ज है लीडर, लीडर जो सबको साथ लेके चले वो लीडर, जो जले वो लीडर नहीं होता। क्या बात। अच्छा ठीक है, अगला लफ्ज है बॉस। बॉस आवर बॉस इज वेरी गुड, मैंने सेंटेंस में क्रिएट कर दिया इसको, माशाल्लाह ही इज गॉड फेयरिंग पर्सन, सो दैट इज द बेस्ट अबाउट आवर बॉस। ठीक है जी, माशाल्लाह, बॉस भी खुश, मियाँ भी खुश, सास भी खुश, आपने सबको खुश करने का आपने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हुआ है डॉटेड लाइन पे, ठीक है ना। अच्छा जी, वाओ, अभी रियलाइज किया, मेरे सारे खुश हो रहे हैं। अगला लफ्ज है वक्त, भागता है, इसकी कदर करो, कदर करो, बिल्कुल। अगला लफ्ज है दिल, ओवर दिमाग, इन माय केस ओवर दिमाग, इन योर केस, अच्छा ठीक है, दिल की सुनती हैं आप, हैं ठीक है, क्या बात है। और आखिरी लफ्ज है पाकिस्तान, जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, क्या बात है जनाब। बहुत शुक्रिया व्यूअर्स, ये था हमारा आज का सेगमेंट यू एंड क्यू, आई होप कि आपको पसंद आया होगा, मुझे बहुत पसंद आता है ये, क्योंकि बहुत सारी ड्राई चीज़ें बात करने के बाद में जब हम ये लाइटर डिस्कशन कर रहे होते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। सो थैंक यू सो मच फॉर योर कैंडिड आंसर्स मिसबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
आपने जवाब दिए और सैयद अली हसनैन भाई कह रहे हैं कि गॉट इट रियली अप्रिशिएट एट मिस्बा लव द शो थैंक यू सो मच जनाब आपका शो पसंद करने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया और एहसन असलम भाई भी कह रहे हैं थैंक यू सो मच जनाब आपका बहुत बहुत शुक्रिया तो जनाब हमने काफ़ी सारी चीज़ें आज जिस टॉपिक के हवाले से हमने बात की जाहिर है कि वक्त महदूद है तो हम जितनी बात कर सकते थे इस मौजूद वक्त में उतनी हमने की लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस हुई हैं जो लोग मार्केटिंग से ताल्लुक़ रखते हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि इस शो को रिपीट करके दोबारा से देखें और नोट्स लें इसमें जो चीज़ें मिस्बा ने शेयर की हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं उनको ज़रूर आप उसका ख्याल करें मिस्बा आज के शो के टॉपिक के हवाले से क्या आपका फाइनल मैसेज है अपनी रिसर्च को फॉरमोस्ट प्रायोरिटी दें डिजिटल मार्केटिंग इज इवॉल्विंग एज द मार्केट एंड द एल्गोरिथम्स एंड द साइंस एंड टेक्नोलॉजी इज इवॉल्विंग सो काइंडली स्टे इन टच रिसर्च को अपनी आदत बना लें अपडेट्स को देखना अपनी आदत बना लें अपने आप को कभी भी इस चीज के ऊपर ना ठहराएं कि मुझे सब आता है ठीक है अगर कोई बोल रहा है तो उसको सुने जैसे कि कोई और डिजिटल मार्केटर है वो बोल रहा है तो उसकी सुन लिया करें ठीक है ऐसे नहीं कि यार ये मुझे पता है इस सेशन में जाके मैं क्या करूंगा या अगर ये आया है यहाँ पे ये बात कर रहा है तो ओहो ये तो मुझे पहले से ही पता है देयर इज ऑलवेज एनी पॉइंट हर मार्केटिंग के बंदे का इंटेलेक्ट डिफरेंट होता है तो उसको थोड़ा सुन लेना चाहिए और उससे कुछ समझ लेना चाहिए सो वी हैव टू लर्न फ्रॉम ईच अदर एब्सोल्युटली एंड लर्निंग नेवर एंड्स एज पीपल से तो हमेशा सीखते रहें और कोशिश करें कि आप उसको जो आपने सीखा है शेयर जरूर करें पहलवान ना बने बिल्कुल ये बहुत जरूरी है पहलवान ना बने सिखाओ सिखाना नहीं है मेरे ऊपर लगा देगा एग्जैक्टली तो प्लीज अच्छा बात ये है अच्छा मैं हमेशा कहती हूँ कि उसे वो चीज गूगल पे मिल जाएगी आप नहीं बताएंगे तो कोई और बता दे खराब कर लिया एग्जैक्टली अमल खराब हो गया नियत खराब होगी उसने वो सीख लेना कहीं ना कहीं से डिटरमिनेशन इफ देयर इज अ विल देयर इज अ वे बिल्कुल ऐसे ही है चौधरी आलियान गोंदल ने आपके भतीजे ने जनाब बहुत थम्स अप दिए थैंक यू सो मच आलियान थैंक यू सो मच और बहुत बहुत शुक्रिया आपका सो क्यूट ना माशाल्लाह अच्छा जी तो जनाब बस अब शो ख़त्म करते हैं ड्रीम्स टेलीविजन की तरफ से एजाज क़ुरैशी शो की तरफ से मेरी तरफ से मेरी तमाम टीम जो मुझे इस शो को रन करने में हेल्प करती है उनकी तरफ से जो लोग इस शो में लाइव आए कमेंट किए सवालात पूछे आपसे डिस्कशंस की उनकी तरफ से जो लोग इस शो को अपने टाइम जोन के मुताबिक रिकॉर्डिंग में देखेंगे या और प्लेटफॉर्म्स पर देखें क्योंकि दिस शो विल एंड अप ऑन यूट्यूब एज़ वेल उन तमाम की तरफ से आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इतनी अच्छी अच्छी बातें की और इतना सारा वक्त हमारे व्यूअर्स के लिए निकाला थैंक यू सो मच एजाज साहब मैं बहुत काम में इस तरह मसरूफ हो जाती हूँ कि आती हूँ तो बस मैं कहती हूँ यार घर को टाइम दूँ और सो जाऊँ तो ये चीज़ें जरूरी होती हैं आई एम रियली सॉरी टू द ऑडियंस मुझसे पूछती रहती है कि आप सेशन नहीं करती हैं अब आप इधर नहीं आती हैं आप मतलब मैं आई डोंट वॉन्ट टू बी एरोगेंट बट रियली टाइम की कमी होती है इसलिए मैंने आज ये टाइम निकाला ताकि जितना हो सके मैं इंटरेक्ट कर सकूँ बिल्कुल नहीं बड़ी अच्छी बात है और दूसरा इस तरह के सेशंस का फायदा ये होता है कि यू डोंट हैव टू गो टू अ ग्रुप ऑफ पीपल कि आपके सिलेक्टेड अब ये कंटेंट हमारा जो है बन गया नाउ इट इज अवेलेबल टू बी कंज्यूम्ड बाय एनीबॉडी कोई भी इससे इसका फायदा उठा सकता है और इतने सारे सोशल मीडिया चैनल्स पर ये अवेलेबल होगा ये कॉन्टेंट लिंक्डइन पर भी अवेलेबल होगा ये ट्विटर पेरिस्कोप पर तो लाइव भी जा रहा है इस वक्त फेसबुक पर अवेलेबल है यूट्यूब पर अवेलेबल होगा ये और प्लेटफॉर्म्स पे मेरी वेबसाइट के ब्लॉग सेक्शन के अंदर भी जाएगा ये सारी चीज़ें जो हैं लोगों के लिए अवेलेबल होंगी तो इंशाल्लाह आइंदा भी हम कोशिश करेंगे इफ टाइम परमिट्स और आपके पास वक्त हुआ तो इंशाल्लाह और टॉपिक्स भी फोकस्ड टॉपिक जिनको मैं कह रहा था वो हम इंशाल्लाह आपके साथ जरूर करेंगे आपका बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह जी व्यूअर्स ये थी मिसबा अली आज हमारे साथ ऑल द वे फ्रॉम इस्लामाबाद पाकिस्तान और चीफ मार्केटिंग ऑफिसर हैं मोफ्टक सॉल्यूशंस पाकिस्तान की और बहुत ज़बरदस्त शख्सियत की मालिक हैं हमने इनसे बहुत कुछ सीखा आज और बड़ी कैंडिड डिस्कशन भी रही इनके साथ माशाल्लाह डाउन टू अर्थ पर्सनैलिटी आप सबने देखा
इनसे अगर आपको कनेक्ट करना हो तो फेसबुक पे आप जरूर इनकी वॉल पे रब्ता कीजिए इनसे और आपको जरूर हेल्प करेंगी इंशाल्लाह। अगले शो में अगले मेहमान के साथ फिर हाजिर खिदमत दूंगा, उस वक्त तक मुझे इजाज़त दीजिए। आपके कमेंट्स की हमें हमेशा ज़रूरत होती है, आपकी राय की हमें हमेशा ज़रूरत होती है ताकि हम अपने शो को बेहतर से बेहतर बना सकें। अपना ख्याल रखिए और अपने आसपास के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।